like digestion, breathing, blood circulation, etc. So these nutrients provide us energy to perform all daily activity. Right? Now, let's go. What does nutrition be, food means to our body? Okay. So what does food means to body? For body, food means macronutrients like protein, carbohydrates, and fats, and micronutrients like vitamins and minerals and fiber. So in nutshell, our body requires हमारे शरीर को एक balanced food की जरूरत है जिसमें ये सारे nutrients मिलके हमें एक proper energy provide करते हैं. वो कैसे होता है वो देखते हैं. So before that, I want to give a brief introduction about nutrients, right? So let's start with protein. Protein is a basic building block. It is the most important nutrient for us. It helps the body to come out from wear and tear in the muscles and joints. Protein is essential for muscles, bones, joints, and for hormone synthesis. Daily requirement of protein is 1 gram per kg of body weight. That means if you are weighing 50 kg, your daily requirement of protein would be between 45 to 50 grams. We get protein from soya bean, eggs, lean meat, fish, pulses, lentils, chickpeas, etc. Okay, now let's see carbohydrate. It is preferred source of fuel for our body. Most used and convenient fuel for the body. Carbohydrate we get from meat, poultry, potato, rice, and wheat. Now let's see fat. Fat provides us energy for hormone synthesis. It is important for fat-soluble vitamins to get activated in our body. We get fat from ghee, oil, buttermilk, chicken, skin, avocado, and cheese. Now let's go to see about fiber. Fiber is a very good food for gut bacteria. It is helpful in making bulk of feces. So people who are facing constipation, they have to add fiber in their daily routine diet. It is helpful in regulating blood cholesterol level. It is helpful in making us full for longer period of time. Agar aapne fiber rich breakfast kiya hai, to lunch tak aapko wo filling, full filling karayega, aur aapko beech beech mein jo bhook lagta hai, after between breakfast and lunch, wo kam ho jayega. वो कम हो जाएगा. वी गेट फाइबर फ्रॉम बीन्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, होल ग्रेन्स लाइक ओट्स, मिलेट्स एंड बार्ली. नाउ लेट्स सी विटामिंस. विटामिंस आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट इन अवर डाइट. दे आर रिक्वायर्ड इन स्मॉल क्वांटिटी बट दे आर असेंशियल फॉर थाउजेंड्स ऑफ फंक्शंस इन अवर बॉडी. देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ विटामिंस लाइक ए, बी कॉम्प्लेक्स, सी, डी, E, K. Vitamin A, D, K, and E are fat soluble, while vitamin B complex and C are water soluble vitamins. So it means vitamins require fat and water both to get dissolved in blood. We get vitamins mostly from green leafy vegetables, fruits, poultry, meat, fish, dairy products, etc. Now, let's see about minerals. Minerals are also very much important for our body. Minerals like calcium, iron, zinc, magnesium, etc. are required for many important functions of our body. We get minerals from green leafy vegetables, fruits, and dairy products. Now, आप सबको पता चल गया है कि मैक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स क्या है. अब हमें ये जानना है कि ये सब चीज हम हमारे रूटीन डाइट में कैसे इनकॉर्पोरेट करें, उस सब चीज को कैसे खाए. क्योंकि अगर आपने एक चीज ज्यादा खाया, दूसरा चीज कम खाया, तो इट विल बिकम योर इम्बैलेंस मील. सो नाउ लेट सी व्हाट इज द बैलेंस मील.
Why we need to eat balanced food? Why? We need to eat healthy and balanced food to remain healthy and fit and to avoid lifestyle diseases like obesity, diabetes, high blood pressure, thyroid disorders, cancer, and heart diseases. So let's see what is a balanced food. See, our plate should be comprising of 40% of cellulose, 25% of protein, 25% of fiber-rich carb, and 10% of fat of all our total meal. But in our plate, what we are eating, we are eating more fat and carb, less protein, and salad is very less or almost nil. So this makes our meal imbalanced. What happens when you eat an imbalanced meal, less water intake throughout the day, and live a sedentary life? All these make a full package to invite lifestyle diseases. And the cherry on a cake becomes your daily stress and anxiety, which further leads you towards the diseased life. So now we came to know what is a balanced food, but how to eat that food in how much quantity, वो तो हमको मालूम पड़ गया, लेकिन कैसे खाना है, कब खाना है, खाने के टाइम पे क्या ध्यान रखना है, वो भी तो हमको जानना जरूरी है ना। तो अब हम देखते हैं कि हमको हमारे क्या है, देयर आर फोर प्रिंसिपल्स ऑफ हेल्दी ईटिंग। वो चार प्रिंसिपल्स क्या है, वो चार पिलर्स है जैसे हम खाना, हेल्दी खाना खा के हमारे बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट प्रिंसिपल है व्हाई एंड व्हेन टू ईट, सेकंड what to eat, third how to eat, and fourth how much to eat. So I'll explain you in detail all the four principles now. Till time everybody are getting it, all are comfortable with speed and language? Yes, madam. Okay, thank you so much. So let's move on to our why and when to eat. First principle, ask yourself, are you eating because of want? What does this mean? Sometimes we eat without hunger and just to satiate our temptation. Like majority of time, we eat chocolates, chewing gums, just as a time pass, and not knowing that how much empty calorie you are putting in your body. So just think before you indulge in a temptation. Next, ask yourself, are you eating for need? What does this mean? If it is real hunger, then it is your need to eat food, right? So whenever you feel hungry after having your meal and you're tempted for sweet thing, just stop there only. It is your want. It is not your need. Many a times what happens, we feel that we are hungry just an hour or after eating, right? But it is not a hunger. It is a thirst for water, but we misinterpret our body's message as a hunger. And majority of us does this mistake. Majority of people get confused between hunger and thirst. So always be mindful what your mind says and what your body needs. Okay, now let's go over second question. Second principle, what to eat. Hum log कैसे खाना खाए, मैंने बताया आपको कि इतना प्रोटीन चाहिए, इतना फैट चाहिए, इतना कार्बोहाइड्रेट चाहिए, लेकिन हम मेजर कैसे करें उसको? तो एक सिंपल सा तरीका मैंने ढूंढा है जो हर कोई आसानी से कर सकता है। जैसे अगर आप एक सर्विंग लेते हैं प्रोटीन का, तो आपका जो ये हाथ है, उस हाथ का ये जो पाम का हिस्सा है, उतना आपको अपनी प्लेट में प्रोटीन लेना है। देन उस हाथ को मोड़ेंगे तो एक कप शेप बन जाएगा। तो ये कप यानी जो ये जो आपको दिख रहा है, जो मैंने कप शेप बनाया है, उतना आपको कार्बोहाइड्रेट लेना है। और फैट का सर्विंग कितना होना चाहिए? ठेंगा। जी हाँ, इतना ही आपको फैट लेना है। और हम लोग क्या करते हैं, कई ज्यादा ले लेते हैं फैट। एंड सर्विंग ऑफ वेजिटेबल वुड बी अ फिस्ट, दिस वन इज अ सर्विंग ऑफ वेजिटेबल, राइट? सो नेक्स्ट टाइम जब भी आप अपना प्लेट सजाए, माइंड इट, अपना ध्यान रखो कि आप कितना सलाद ले रहे हो, कितना फैट ले रहे हो, कितना कार्ब ले रहे हो, कितना प्रोटीन ले रहे हो।
Now let's see our third principle, how to eat. This is the most important point, that how you eat your food. First thing is chew your food slowly. It is very important. हमारे पहले के जमाने में हमारे मम्मी पापा जब हम छोटे थे तब बोलते थे बेटा स्लोली चबा चबा के खाना खाओ, अगर तुम्हारे पास 32 दांत है तो 32 बार चबा के खाओ. एंड दे वर राइट, इट इज वेरी साइंटिफिकली ट्रू. क्यों? क्योंकि जब हम दिवाला मुंह में लेते हैं तब हमारे मुंह में ही उसका डाइजेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि हमारा जो सलाइवा रहता है उसी में दो प्रकार के एक एंजाइम रहते हैं जो हमारे प्रोटीन और कार्ब को मुंह में ही ब्रेक डाउन करके उसमें से हमको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं. तो अगर आपने आपका खाना आधा चबाया हुआ या कम चबाया हुआ फटाफट खाया है तो वो क्या करेगा, वो खाना ऐसे ही पेट में जाएगा. यहाँ पे पेट रहा देख रहा है कि अच्छा सा ग्राइंड किया हुआ खाना आएगा, उसकी वजह क्या आता है, आधा अधूरा और कम चबाया हुआ खाना आता है. तो पेट को क्या करना पड़ता है, पेट को ज्यादा एसिड उत्पन्न करना पड़ता है. ये तो बात हम सबको मालूम है कि पेट में हाइड्रोक्लोरिक एसिड रहता है, जब भी हम खाना खाते हैं तो वह हाइड्रोक्लोरिक एसिड सिक्रीट होता है पेट की अंदरूनी लाइनिंग से, और वो खान उसमें जो एंजाइम्स रहते हैं पेप्टीन बोलते हैं उसको, उसको डाइजेस्ट करने में मदद करता है. लेकिन क्योंकि आपने तो चबाया ही नहीं खाना, आपने मुंह में सलाइवा अपना काम करे उससे पहले ही खाना निगल दिया, तो क्या होगा, पेट को एसिड ज्यादा प्रोड्यूस करना पड़ता है. और उसकी वजह से कई लोगों को, ये मेरे पास कई पेशेंट्स आते हैं कंप्लेंट्स लेके कि खाना खाने के बाद छाती में जलन बहुत होता है, फलाना खाता हूं तो छाती में जलन होता है, गैस हो जाता है, पेट भारी हो जाता है, घबराहट होता है, बेचैनी होता है. क्यों होता है, क्यों? क्योंकि आपने खाना चबाया ही नहीं है अच्छे से. इतनी छोटी सी बात अगर आपने ध्यान पे नहीं रखी तो आप सोचिए आपको एसिडिटी, गैस, इनडाइजेशन, कितनी सारी तकलीफों से गुजरना पड़ता है. एंड लास्टली मोस्ट ऑफ द पीपल आर एंड अप विद टेकिंग एंटासिड, विच इज अगेन अ वेरी वर्स्ट थिंग टू हैव, बिकॉज एंटासिड क्या करता है, वो पेट का जो एसिड सिक्रीशन रहता है उसको दबाता है, जो अननेचुरल है. सो ऑलवेज रिमेंबर, आपको अपना खाना चबा के खाना है. Then eat your food mindfully. कैसे? This means के there should be no TV or mobile while you are eating food. Just be mindful about what you are eating. Take the smell of food. Take the you have to see your food, touch the food, chew it slowly while enjoying eating food. This is called food meditation. Please unmute yourself. Please. आपका भी शायद म्यूट हो जाएगा, जरा देख लीजिए. यू कैन ओपन योर. हेलो पूर्वी जी, आपका अनम्यूट करिए. ओके, मैंने अनम्यूट किया. या ओके ओके फाइन, थैंक यू. सो आप इसको बोलते हैं फूड मेडिटेशन. फूड मेडिटेशन का मतलब क्या है कि आप जब भी आपके प्लेट में खाना रखा जाता है आप उसको देखते हैं, उसका स्मेल लेते हैं, उसको टच करते हैं और खुशी खुशी उसको खाते हैं. दिस इज कॉल्ड फूड मेडिटेशन. और इस फूड मेडिटेशन से आपके बॉडी को ही नहीं आपके मन को भी बहुत ही फायदा होता है. सेकंड पॉइंट इज बी ग्रेटफुल फॉर हैविंग फूड. यू हैव टू बी ग्रेटफुल, क्योंकि कितने लोग ऐसे हैं जिनको खाना नसीब नहीं होता है. ऑलवेज फील ग्रेटफुल दैट यू हैव फूड टू ईट, एज मैनी पीपल डोंट गेट फूड ईट टू डेली. बी ग्रेटफुल टू ऑल पीपल हु वर्क्ड हार्ड टू ब्रिंग दिस फूड ऑन योर टेबल. Like the farmer who grew the food, the shopkeeper who sold it, your mother who went to the market, or in today's scenario, they order food from online. Whatever the major, whatever, jo koi bhi zariya ho, but they buy for you and they make delicious food for you. So you can eat and stay healthy. Be grateful to God for giving you food and always
pray to God before you eat your food. So you have to be grateful. So उसकी वजह से वो जो आप खाना खा रहे हो ना, उसके अंदर के जो न्यूट्रिएंट्स है वो ज्यादा अच्छे से पचन होते हैं हमारे शरीर में, और उससे हमको पॉजिटिव थॉट्स आते हैं. थर्ड इज बी हैप्पी व्हाइल यू आर ईटिंग. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको खुश होके खाना खाना है, नहीं कि आपको गुस्से में, चिड़चिड़े में, इरिटेशन में, फ्रस्ट्रेशन में खाना है. जब इसीलिए मैंने आपको पहले ही बोला कि फूड मेडिटेशन करना चाहिए हम सबको. सो व्हाट बेनिफिट्स वी गेट इफ वी ईट माइंडफुली, इट हेल्प्स इन एब्जॉर्प्शन एंड डाइजेशन ऑफ फूड. जैसे मैंने आपको बोला कि हमको खाना स्लोली खाना है और माइंडफुली खाना है, तो उससे ये फायदा होता है कि हमारा फूड अच्छे से एब्जॉर्ब होता है, डाइजेशन भी प्रॉपरली होता है. उससे ये फायदा होता है कि जो ब्लोटिंग है यानी गैस की तकलीफ है वो कम होने लगती है. और सबसे बड़ा फायदा होता है कि हम कम खाना खाते हैं पर सेटिस्फेक्शन हमको ज्यादा होता है. ओके, सो नाउ वी विल गो टू अवर थर्ड पॉइंट. Now let's see how to eat. वो हमने देखा. Now we'll go fourth point. Sorry. How much to eat. ये भी बहुत ही बढ़िया चीज है. हम सब जानते हैं इसके बारे में, लेकिन फिर भी हम लोग कभी कभी ज्यादा खाना खा लेते. कई लोग तो ऐसे रहते हैं कि शाम को शादी में जाना है तो सुबह से भूखे रहते हैं और बोलते आज तो दबा के खाएंगे, बहुत सारा अच्छा अच्छा खाना मिलेगा. लेकिन वो बहुत ही रॉन्ग कॉन्सेप्ट है. सो ईट बेस्ड ऑन योर हंगर. आपको जो उतना भूख लगाया आप उतना ही खाइए. दैट मीन्स ईट टिल यू आर सेटिस्फाइड, नॉट टिल यू आर स्टफ्ड योरसेल्फ. सो लास्ट आई जस्ट टेल यू Minding up these four principles, there should be energy balance. कैसे? अब अगर ज्यादा खाना खाया और कम यूज किया तो आपका वेट गेन होगा. अगर कम खाना खाया, ज्यादा यूज किया कैलोरी, तो वेट लॉस होगा. अगर आपने खाना भी अच्छे से खाया, उसका यूज भी वही बैलेंस में किया, तो आपका वेट मेंटेन होगा. तो दिस इज फॉर ऑल वेट कॉन्शियस पीपल. नाउ सो अप टिल नाउ we saw importance of nutrition to stay healthy, but there are other factors too which contributes to healthy and fit body. These factors are adequate intake of water, adequate amount of sleep and exercise. Till now all are like sabko samajh mein aa gaya. Main aage badhu. Tushar bhai. Yes, go ahead. Is I audible now? Yes, very well. Thank you so much. So now let's see first adequate intake of water. Water is life, we all know. Every chemical reaction in our body occurs in presence of water. Up to 50 to 70% of adult human body is water. And water is life for all living beings on this earth. We all know this, right? So we have to drink water in certain amount. वो कैसे और उसके लिए टिप्स देती हूँ मैं आपको थोड़ी बहुत. कैसे हमको और कब पानी पीना है और कैसे पीना है. As soon as you wake up in the morning, drink 2 to 3 glasses of water. It should be kept in overnight in copper vessel before brushing your teeth. इसका क्या फायदा है? जब हम पानी को copper vessel में रखते हैं 6 से 7 घंटे के लिए, तो जो कॉपर आयन रहते हैं वेसल के वो पानी के अंदर घुल जाते हैं. इससे वो पानी बहुत ही फायदेमंद हो जाता है. कैसे? क्योंकि कॉपर आयन में है एंटी कार्सिनोजेनिक इफेक्ट, एंटी ऑक्सीडेंट इफेक्ट, एंटी इन्फ्लामेटरी इफेक्ट. सो वो जब हम पीते हैं तो हमारे सेल्स को ये सब चीजें प्रोवाइड करता है. एंड कॉपर इज वेरी गुड फॉर मेकिंग हीमोग्लोबिन, राइट? एंड फॉर सेल रिजनरेशन ऑल्सो कॉपर इज वेरी गुड मिनरल. So, हमको कहीं और से कॉपर तो मिलता नहीं है, तो इट इज बेटर वी ड्रिंक इन वॉटर कैप्ड इन अ कॉपर वेसल ओवरनाइट, राइट? ड्रिंक वार्म वॉटर विथ हाफ लेमन जूस 15 मिनट्स बिफोर योर ब्रेकफास्ट. अगर आप लेमन जूस नहीं प्रेफर करते हैं, आप अकेले भी 1-2 ग्लास गर्म पानी पी सकते हैं. इससे हमारे
क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन को राहत मिलती है। कई लोगों को कॉन्स्टिपेशन का तकलीफ रहता है, कई लोग को आदत रहती है कि जब तक मैं पेपर न्यूज़पेपर लेके टॉयलेट में नहीं जाता हूँ मुझे लाइक रिलैक्सेशन नहीं मिलता है। और कई लोग ऐसा बोलते हैं कि सुबह सुबह मैं उठ के पहला ही अगर वॉशरूम नहीं गया तो मेरा दिन खराब जाता है। तो अगर आपने ये आदत रखा अपना तो उससे ये होगा कि आपका डाइजेशन प्रोसेस अच्छे से होगा और पूरी रात भर अपना अपने बॉडी में जो भी काम हुआ है, जो भी केमिकल प्रोसेस हुआ है डाइजेशन ऑफ फूड एंड ऑल, उससे जो टॉक्सिन्स पैदा हुए हैं तो ये पानी पीने से वो टॉक्सिन्स निकल जाते हैं। तो एक हैबिट रखना शुरू कीजिए, हो सके तो कल से ही एक पानी, एक चाय की पतीली रखने से पहले उसी पतीले में थोड़ा सा पानी गर्म कर लीजिए अपने लिए और अपने घर वालों के लिए भी। ये चीज घर में सभी को फॉलो करनी ही बहुत अच्छी है। हाँ, बच्चे लोग भी पी सकते हैं, इट इज अ गुड हैबिट फ्रॉम द चाइल्डहुड। ओके, ड्रिंक अ ग्लास ऑफ वाटर 30 मिनट्स बिफोर एंड 30 मिनट्स आफ्टर लंच एंड डिनर। क्यों ऐसा? क्यों? क्योंकि हम जब खाना खाने बैठते हैं और हमारे पेट में एक दो ग्लास पानी गया है तो एक तो पहली चीज है हम खाना आराम से खाएंगे, ऐसा नहीं कि बहुत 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 भूख लगा है और हम खाना खाते हैं, हम लोग बहुत सारा खाना खा लेते हैं। लेकिन अगर हम पानी पी के बैठे हैं तो वही हम खाना आराम से खाएंगे। क्यों 30 मिनट्स बाद? क्योंकि जो भी हम खाना खाते हैं उसको, मैंने जब से बोला आपको, मुंह में डाल के ही निवाले में डाइजेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। तो जब भी हम जो खाना पेट में गया है तो एसिड सिक्रेशन होता है। अगर हमने खाना खाते खाते बीच में पानी पिया या खाना खाने के बाद तुरंत पानी पिया तो एसिड को डाइल्यूट कर देता है और डाइल्यूशन की वजह से जो एसिड में रहे हुए पेप्सी और जो भी एंजाइम्स है वो अच्छे से खाने को नहीं पचा सकते हैं, जिसकी वजह से हम भले ही बैलेंस मील खाते हैं लेकिन हमको वो न्यूट्रिएंट मिलते नहीं है। फिर डॉक्टर को कंप्लेन करते हैं, आपने तो बोला था इतना प्रोटीन खाओ इतना खाओ, मैं तो वैसे खाता हूँ लेकिन फिर भी मेरा एसिडिटी नहीं जा रहा है, खाना नहीं पचा है, ये वो। तो ऐसे आपको नहीं करना है। अगर आप 30 मिनट्स के बाद पानी पीते हैं तो वो पानी आपके डाइजेशन प्रोसेस को एड करेगा, यानी हेल्पफुल बनाएगा। ठीक है, ड्रिंक मिनिमम 3-4 लीटर्स ऑफ वाटर डेली टू स्टे हाइड्रेटेड। अब वो कैसे करें, हमको कैसे मालूम पड़ेगा कि 3-4 लीटर मैंने पिया है? तो उसके लिए मैंने एक टाइम टेबल बनाया है कि सुबह उठ के आपने 2 ग्लास पी लिया इसका कॉपर वेसल का पानी, 1 ग्लास आपने पी लिया वार्म वाटर। ठीक है, अगर आपका ग्लास 300 ml का है तो 300 ml तो उधर ही आपका हो गया। वैसे ही आप 11 बजे 2 ग्लास पानी पीजिए, फिर खाने के पहले 30 मिनट्स पहले 2 ग्लास पानी पीजिए, खाने के बाद 30 मिनट्स के बाद 2 ग्लास पानी पीजिए। ये पानी में वो काउंट कर रही हूँ जो चाय कॉफी ज्यूस उसको एक्सक्लूड करके, वो आपका जो भी वो एड ऑन है, मैं सिर्फ रियल नेचुरल वाटर की बात कर रही हूँ। अगर आपने कोकोनट वाटर भी पिया तो वो आपको काउंट नहीं करना है, आपको प्योर वाटर काउंट करना है। और आजकल तो डिटॉक्स वाटर का भी बहुत जमाना चल रहा है, डिटॉक्स वाटर में भी बहुत सारी चीजें है कि जैसे कोई लोग बोलते हैं आधा नींबू, ककड़ी के 2-3 पीसीस, फिर पुदीना, फिर थोड़ा सा अदरक काट के छील के आप उसको रख दो रात भर और फिर वही पानी पूरा दिन पियो। अगर उतना टाइम नहीं है तो आप कोरिएंडर सीड्स आते हैं, धनिया, हम धाना जीरू धाना बोलते हैं गुजराती में, कोरिएंडर सीड्स, थोड़ा पिंच ऑफ कोरिएंडर सीड, पिंच ऑफ जीरा, पिंच ऑफ सौफ यानी वरियाली, वो तीनों को पानी में उबाल के उसका भी आप डिटॉक्स वाटर बना सकते हैं और उसको मिड मॉर्निंग में पी सकते हैं। राइट, सो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, आपको अगर अकेले पानी अच्छा नहीं लगता है तो वैसे आप उसके साथ प्रयोग कर सकते हैं। सो ये हो गया पानी का स्लाइड, सॉरी। नाउ लेट्स गो फॉर एडिक्वेट अमाउंट ऑफ स्लीप। हमारा दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हम सबको एक अच्छी साउंड स्लीप लेनी चाहिए। स्लीप इज अवर लाइफ सपोर्ट सिस्टम, वी नीड 6-7 आवर्स ऑफ स्लीप एट नाइट एंड 30 मिनट्स ऑफ नैप इन द आफ्टरनून। और वो भी कब लेना है आपको? दोपहर के 4 बजे से पहले, 4 बजे के बाद आपको सोना नहीं है, इट इज अगेंस्ट योर हेल्थ। बिकॉज 4 बजे के बाद अगर आपने सोए तो फिर रात को आपको जल्दी नींद नहीं आएगी,
तो इट इज बेटर कि आप 30 मिनट्स का नैप दोपहर को खाना खाने के आधे घंटे में ही आप ले ले, और वो भी लेफ्ट साइड सो के। अगर लेफ्ट साइड सो के आपने दोपहर का नींद लिया तो वो चीज आपके डाइजेशन प्रोसेस को अगेन बूस्ट करेगा, डाइजेशन प्रोसेस को हेल्प करेगा। हम लोग बोलते हैं उसको वाम कुक्षी, राइट? हमारे बड़े बूढ़े बोलते थे उसको वाम कुक्षी बोलते हैं। सो देर आर थ्री इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट स्लीप। यू नीड गुड स्लीप टू बी हेल्दी, टू गेट स्ट्रॉन्गर एंड लीनर एंड फिटर बॉडी। यू नीड टू वर्क ऑन गेटिंग गुड स्लीप इफ यू आर नॉट एबल टू गेट इनफ स्लीप। थर्ड, यू कैन गेट बेटर स्लीप इफ यू वर्क ऑन इट विथ प्रायोरिटी। सो वो आपको अपनी प्रायोरिटी रखनी है, राइट? There are six types of stress from which we need recovery daily, and that is only and only possible if we get good and sound adequate amount of sleep. Those stress are physical, mental, emotional, social, existential, okay, and environmental. Now let's see some tips for good sleep. Establish regular sleep time. See, हमारे बॉडी में बायोलॉजिकल क्लॉक रहते हैं। जैसे हम सुबह उठते हैं तो हमको भूख लगता है ब्रेकफास्ट टाइम पे, हमको भूख लगता है दोपहर को एक से दो के बीच में, लंच टाइम में हमको भूख लगता है, मिड इवनिंग में 4 to 5 के बीच में, और हमको भूख लगता है रात को डिनर टाइम पे। तो वो क्यों लगता है? क्योंकि वो हमारा एक बायोलॉजिकल क्लॉक सेट हुआ है। लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि मैं मेरा सोने का टाइम भी फिक्स करूँ? अगर आप वो अपना सोने का टाइम फिक्स करते हैं तो वो आपकी सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। तो आप अपना रूटीन सेट कीजिए अपने हिसाब से, सबका अलग अलग सोने का टाइम रहता है, तो उस हिसाब से आप एक रेगुलर स्लीप टाइम को फिक्स कीजिए। सेकंड, प्रिपेयर फॉर स्लीप अर्लियर, डोंट रश टू बेड। इसका क्या मतलब है कि अगर आपने 10:30 बजे रात को सोने का टाइम फिक्स किया है तो आपको 8:30 बजे से ही प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। कैसे? जैसे 8:15 बजे आपने डिनर ले लिया, उसके बाद वॉक ले लिया, उसके बाद आपने टीवी और मोबाइल से दूर रहना है। वैसे एक स्टेप से जो आगे आप मैं बोलती जाऊंगी तो आपको समझ में आएगा, तो उसको प्रिपरेशन फॉर स्लीप बोलते हैं। कई लोग क्या करते हैं, सोने का टाइम हो गया चलो अभी मैं सो जाता हूँ, कुछ भी कैसे भी ऐसे ही सो जाते हैं। वो चीज आपको लॉन्ग टर्म में बहुत तकलीफ देता है हेल्थ वाइज। स्विच ऑफ टीवी, मोबाइल एंड एनी गैजेट्स और पुट देम ऑन डू नॉट डिस्टर्ब मोड 30 to 60 minutes प्रायर यू गो फॉर स्लीप। टीवी का तो ये है भाई कि अभी तो अनुपमा देखे बगैर नींद ही नहीं आता है, लेकिन आपको ये मालूम है जो अनुपमा वाला सीरियल में आप देखते हैं, जो भी कुछ रात को आप नेगेटिव न्यूज पढ़ते हैं, आपका सबकॉन्शियस माइंड उसी को ग्रहण करता है, और जब आपको सपने आते हैं तो उसी के बेस पे आते हैं। कई लोग मेरे पास आते हैं बोलते हैं इतना 8 घंटा सोता हूँ फिर भी फ्रेश फील नहीं होता है, ये करता हूँ फिर भी, और रात भर कुछ ना कुछ सपने आते रहते हैं, और जब जाग के देखता हूँ तो सब गायब हो जाते हैं, और बहुत ही थकान लगता है, कितना सोता हूँ, कैसे करूँ, क्या करूँ। लेकिन आप सोचो सही भाई, आप अपने सबकॉन्शियस माइंड को क्या खाना खिला रहे हो? क्या आप अपने बॉडी को अच्छा खाना खिला रहे हो, लेकिन आपके माइंड को क्या खाना खिला रहे हो? It is very important to go to sleep scientifically, not haphazardly, right? और मोबाइल का तो ऐसा है कि हम सब जानते हैं कि मोबाइल में से ऐसे रेज आते हैं जो आंखों के द्वारा दिमाग को जाते हैं, और वो दिमाग को बोलता है कि अभी तुमको जगना ही है, अभी सोने का टाइम नहीं हुआ है। तो वो एक गलत मैसेज हमारे ब्रेन में पास ऑन होता है। It is very very bad for our body and also for our mind. So think on it. Reduce ambient lighting and avoid blue LED lights at night. Dim warm light is better. Dim warm light क्या रहता है? वो हमारी आंखों के लिए soothing रहता है. Blue LED lights again that आंखों को चकाचौंध करता है और हमारे brain को signal आता है कि हमको अभी सोना नहीं है, अभी हमको जागना है. Avoid tea and coffee. This is the most thing people बहुत ही इसको ना गलत, बहुत ही अपने अंदर वो एक अनकॉन्शियस हैबिट हो गया है, कभी भी चाय और कॉफी पी लेते हैं। लेकिन अगर आपने चाय और कॉफी सेकेंड हाफ यानी आफ्टर 5 PM पिया तो उसमें रहे कैफीन तत्व
आपको रात को सोने नहीं देंगे, क्योंकि हमारा माइंड एक्साइट होता है कैफीन तत्व से। हाँ, अगर आपको चाय कॉफी पीना है आप पीजिए, मैं ना नहीं बोलती, लेकिन बाय 4 PM, 4:30 PM, नॉट बिफोर, नॉट आफ्टर 5 PM। इट इज वेरी बैड इफ यू आर लुकिंग फॉर अ गुड हेल्थ, राइट? देन टेक वार्म वाटर बाथ बिफोर यू गो फॉर स्लीप। यू कैन एड एप्सम सॉल्ट इन बेथिंग वाटर। अगर हम वार्म वाटर बाथ लेते हैं तो एक तो वो हमारे बॉडी को क्लीन करता है, जो बहुत जरूरत है अभी कोविड के टाइम पे, क्योंकि हम लोग बाहर से आते हैं, हम कहाँ कहाँ जाके आते हैं, कैसे कैसे लोगों से मिलते हैं, हमको ये नहीं मालूम है कहाँ से हमको कौन सा वायरस टच कर जाएगा, और हम हमारी वजह से हमारा फैमिली परेशान होता है, हम परेशान होते हैं। तो इट इज वेरी गुड इफ यू कैन टेक वार्म वाटर बाथ, इट इज गुड फॉर योर मेंटल हेल्थ एज वेल एज योर फिजिकल हेल्थ। कीप बेडरूम डार्क, जैसे मैंने बोला अ वार्म लाइट इज वेरी सूदिंग। लिसन टू सॉफ्ट म्यूजिक, ये अगेन आपके माइंड को शांत रिलैक्सेशन मोड पे लेके जाता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज सिट फॉर 5 मिनट इन अ मेडिटेटिव स्टेट एंड जस्ट वॉच योर ब्रेथ। मैं ये नहीं बोलती है कल से मेडिटेशन करना शुरू कर दो, मत करो मेडिटेशन, लेकिन मेडिटेशन का मतलब अलती पलती मार के या बेड पे आप लेट के भी ये कर सकते हैं या बेड पे बैठ के भी कर सकते हैं, जो पोजिशन पे आपको ठीक समझे आप करिए। आपको सिर्फ 5 मिनट, 2 मिनट, 1 मिनट भी चलेगा, आपको अपनी सांस बस ऐसे लेनी है और छोड़नी है। ऐसा आपको 5 से 10 बार करना है। आप ये प्रयोग कीजिए, मैं आपको अर्ज करती हूँ, ये प्रयोग कीजिए आप। इससे आप एक सप्ताह में, 7 दिन में आप देखेंगे कि आपकी स्लीप क्वालिटी कितनी सुधर गई है, आपका माइंड कितना शांत हो गया है, आपको कितने कैसे बुरे अच्छे जो भी कोई सपने हैं आना बंद हो गए हैं। प्लीज डू इट। देन मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग आई एम टेलिंग यू दैट मेक अ लिस्ट ऑफ वर्क टू बी डन नेक्स्ट डे बिफोर यू गो टू स्लीप। क्या होता है, कई लोग मुझे बोलते हैं कि क्या करे, रात को सोने तो जाते हैं लेकिन दूसरे दिन ये करना है वो करना है, हाउस वाइफ है तो उसको क्या खाना पकाना है, ब्रेकफास्ट क्या करूँ, लंच क्या करूँ, डिनर क्या करूँ, अगर कोई ऑफिस गोइंग है तो उसको कोई प्रेजेंटेशन देना है, कोई मेल चेक करना है, सीनियर को रिपोर्ट करना है, अगर प्रोफेशनल है तो उसको अपना जो भी प्रोफेशन है उससे रिलेटेड कामकाज करने होते हैं। तो मैक्सिमम टाइम क्या होता है, हम लोग पूरे दिन में ऑक्यूपाई रहते हैं सब दूसरे कामों में, तो हमारा ये पर्सनल जो सोच है उसके ऊपर ध्यान नहीं देते हैं, उसकी वजह से हम सोने जाते हैं तो सोचते रहते हैं क्या करना है क्या करना है। अगर आपने एक डायरी मेंटेन किया, टू डू लिस्ट का डायरी, कि हाँ नंबर 1 मुझे कल ये करना है, नंबर 2 मुझे वो करना है, मुझे ये कर, अगर तो आपके दिमाग में क्या नोटिस होता है, मुझे मालूम है मैंने लिख दिया है डायरी में मुझे क्या काम करना है, अब मुझे कुछ नहीं सोचना है, अब मुझे सोने जाना है। एक अच्छी सी प्रेयर कीजिए, जो भी भगवान को आप मानते हैं, कृष्णा, जीसस, अल्लाह, आप जिसको भी मानते हैं उसको एक अच्छी सी प्रेयर कीजिए कि हे भगवान, जो भी किया है आज तुमने ही किया है, मैं तो एक जरिया हूँ, बस आप इतना ही बोल के सोइए। जैसे भगवत गीता में किया है, बोला है भगवान श्री कृष्ण ने कि सब कुछ मुझे अर्पण कर दो, जो भी तुम करते हो तुम नहीं करते हो, मैं करता हूँ तुम्हारे द्वारा। तो अगर आपको कुछ भी टाइम नहीं है ना, तो आप इतना ही बोल दीजिए, कृष्णार्पण कृष्णार्पण कृष्णार्पण। आप जस्ट सोचिएगा, सिर्फ इतना बोलने से आपको इतना शांति मिलेगा और आपका सब अहंकार, आपका सब कुछ वो शांति में निकल जाएगा, और दूसरे दिन आप मैक्सिमम पॉजिटिविटी के साथ, मैक्सिमम कॉन्फिडेंस के साथ, और फ्रेशनेस की तो बात ही मत पूछो, आप इतना ताजगी महसूस करेंगे कि आपको लगेगा कि मजा आ गया आज सोने में। भले ही फिर आप 6 घंटा सोएंगे, लेकिन वो जो सोना है वो आपका माइंड और बॉडी दोनों को रिलैक्स करेगा। सो मेंटेनिंग अ टू डू लिस्ट डायरी, दिस हैबिट विल मेक यू मोर रिलैक्स एंड यू विल गेट गुड एंड साउंड स्लीप। ओके, सो नाउ वी विल गो टू अवर नेक्स्ट स्लाइड about exercise. Exercise is the most important part in our life. Why? It is said that sedentary life is equal to health risk, right? अगर हम खाना ही खाते जाएंगे, खाना खाते जाएंगे और उसको अगर use, जो भी energy हम लोग लेते हैं खाने से उसको अच्छे से use नहीं किया, तो मोटापा तो आना ही आना है,
तकलीफ और बीमारी आनी ही आनी है. सो आई एम गिविंग यू टूडे सम गुड टिप्स फॉर एक्सरसाइज इफ यू ऑल कैन इंक्लूड इन योर डेली लाइफ राइट. सॉरी, वर्कआउट मिनिमम 5 days अ वीक. It is very necessary for every individual. If you never did exercise, then start with this 5 minutes rule. वो क्या है मैं समझाती हूँ आपको. मैंने आज से exercise करना शुरू किया. आज मैंने मेरा first day है. मैंने start किया 5 minutes. 5 minutes में क्या हो सकता है आप बोलेंगे. 5 minutes में आप 5 बार अपने दो stairs ऊपर नीचे चल सकते हैं. आप skipping कर सकते हैं. आप jumping कर सकते. Whatever you love to do. So, 5 minutes मैंने आज किया. वही 5 minutes मैंने रोज फॉलो किया. रोज मैंने किया 5 minutes. वही 5 minutes मैंने पहले 12 दिन फॉलो किया. तो वो क्या बन जाएगा मेरा 60 minutes पर डे हो जाएगा राइट. सेकेंड थिंग, 5 मिनट आज का, 5 मिनट हर सप्ताह का, हर 12 सप्ताह तक. 12 सप्ताह तक मैंने ये कंटिन्यू किया. पहले 12 दिन कंटिन्यू किया, सेम फिर 12 सप्ताह तक कंटिन्यू किया. तो क्या हो गया वो मेरा 60 मिनट्स अ डे, यानी 1 घंटे का मेरा पूरा एक्सरसाइज हुआ 12 सप्ताह में. फिर 5 मिनट आज किया, 5 मिनट रोजाना किया, और वही रूटीन मैंने 12 महीनों तक फॉलो किया. तो क्या हो जाएगा, वो भी आपका एक दिन का 60 मिनट्स का एक्सरसाइज काउंट हो जाएगा. तो लाइक दिस You can increase your exercise timing slowly to 60 minutes per day. कोई भी चीज आपको एकदम से नहीं करनी है. Please mute. तुषार भाई mute कीजिए ना. It is disturbing to me and to all other participants also. I think so. Because these are very important slides to know. And we are there. पूर्वी जी आपका भी mute हो जाएगा. तो आप unmute. तो अवनी जी को बोलिए. या पूर्वी जी आपका ओपन करिए, अनम्यूट करिए. ओके, थैंक यू. So like this, you can increase your exercise time slowly to 60 minutes a day. अब मैं आप सबको पूछना चाहती हूँ, आप में से कितने ऐसे लोग हैं जिनके पास 5 मिनट खुद के लिए नहीं है? या आप में से कितने लोग हैं जो आप ऐसे थम्स अप बना सकते हैं अगर आपके पास टाइम है? You can show me that thumbs up. अगर आपके पास 5 मिनट का टाइम है, show me thumbs up. That yes, I have 5 minutes of time. I can do exercise, right? Yeah. Any question if you have, you can type in Q&A box. I will answer all of your questions. Please let's complete this first. Okay. So now let's go to our second point. Take walk for minimum 30 to 45 minutes per day. It is very good exercise to start with. A walk after dinner will help in digestion process of food and getting good sleep at night. ये तो आपको एक रूटीन में आज से ही डालना है. ये मेरा अर्ज है आपको कि आप खाना खाने के बाद 30 मिनट्स के बाद एक 30 मिनट्स का घर में ही वॉक लीजिए और आप देखिए एक सप्ताह में कितना चेंजेस आता है. आपकी स्लीप इंप्रूव होगी, आपका डाइजेशन प्रोसेस अच्छा होगा और आपको दूसरे दिन मोशंस भी अच्छे आएंगे. सो प्लीज डू स्टार्ट फ्रॉम टुडे ओनली. ओके, वन ऑफ द बेनिफिट ऑफ एक्सरसाइज इज दैट इट मेक्स अवर मसल स्ट्रॉन्ग एंड टोन्ड. सो फैट सेल्स डोंट गेट डिपॉजिट ऑन इट इजिली. Exercise or walk reduces stress and anxiety and increases blood circulation. As I told you, ke exercise karne se hamara blood circulation badhta hai, jisse hamare har ek cell ko oxygenated blood provide hota hai aur jo bhi wo blood mein nutrients hai, wo sab nutrients hamare body ko milta hai aur sab parts acche se apna kaam kar sakte hai. Exercise boosts confidence and increases stamina. It is
वेरी वेल सेड, अगर आप एक्सरसाइज करते हो, आप फिट रहते हो, आप हेल्दी रहते हो, तो इवेंचुअली आप हैप्पी रहोगे. हैप्पी रहेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस तो बढ़ने ही वाला है. यू कैन इंक्लूड योगा इन योर डेली रूटीन एज योगा गिव अस फ्लेक्सिबल बॉडी एंड पीसफुल माइंड. यस, योगा इज इवेंचुअली अ वेरी गुड एक्सरसाइज. यू कैन इंक्लूड इन योर डेली रूटीन. यू कैन मेक रूटीन लाइक एक दिन कार्डियो, दो दिन कार्डियो कर दिया, एक दिन HIIT वर्कआउट कर दिया, एक दिन आपने अपर बॉडी ले लिया, एक दिन सिर्फ योगा के पोजेस ले हो गया, तो वो आपका 5 दिन का एक शेड्यूल हो जाएगा एक्सरसाइज का. एंड इट विल गिव यू अ गुड एंड गुड रिजल्ट एट मेंटल एंड फिजिकल लेवल. नाउ सो आई कंप्लीटेड 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ एडिक्वेट स्लीप, एडिक्वेट वॉटर एंड इंपॉर्टेंस ऑफ एक्सरसाइज. Anyone have any question, please write in Q&A box. I will give all answers. Now let's go to how to beat sugar craving. This is the most important thing one must know. There are 3 reasons for sugar cravings. First, when you are too much happy, you eat sweet. When you are too much or under in any stress, you eat sweet. And habitual craving, like I told in a previous slide, about your want in food. So in any case, we just need a reason to eat sugary things like sweets, chocolates, cakes, ice cream, and so on. The list is endless. But what I am seeing nowadays, lot of people has emotional eating irrespective of age and gender. Why? Because chronic stress creates elevated levels of hormone cortisol, which can increase our cravings, especially for sweets. We can eat all these. मैं ये नहीं बोल रही हूँ आप स्वीट खाना ही बंद कर दो. आप खा सकते हो, लेकिन कब खाना है, कितने अमाउंट में खाना है और कैसे खाना है, वो जानना बहुत ही जरूरी है. जैसे फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपको चॉकलेट खानी है, तो अगर आपके आपने उसको चॉकलेट को रात में खाया, तो वो आपका फैट में कन्वर्ट होगा. लेकिन वही चीज आपने सुबह 11 बजे खाया, तो आप पूरे दिन में वो एनर्जी को एक्टिविटी में खर्च कर सकते हो, तो वो फैट फॉर्मेशन नहीं बनेगा. इसका मतलब ये नहीं है कि आप कल से 11 बजे चॉकलेट खाना शुरू कर दो. मैं सिर्फ एक एग्जांपल दिया कि कोई स्वीट या कुछ भी अगर खाना है, तो आप उसको मॉर्निंग टाइम में खाइए, न कि इवनिंग टाइम में. और आपको एक बहुत ही पते की बात बताती हूँ, अगर इंडिया में या ऑल ओवर वर्ल्ड में ये जो डिनर पार्टीज हो रही है ना, रात की पार्टीज, ये वो, अगर समझो वो लंच टाइम में होने लगी ना, तो हाफ ऑफ द पॉपुलेशन विल कम आउट फ्रॉम द हेल्थ प्रॉब्लम्स, एसिडिटी, वेट गेन एंड डायबिटीज एंड व्हाट ऑल नॉट लाइफस्टाइल डिजीजेस. सो इट्स ऑन अ फनी नोट. सो एक्सेस ईटिंग ऑफ शुगरी थिंग्स मे लीड टू ओबेसिटी, डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज. सो लेट्स सी हाउ वी कैन रिड्यूस द शुगर क्रेविंग्स, राइट? Eat frequently. What does mean? Skipping meals or eating after a longer duration deprives your brain and body from energy we get from food. This makes you crave for sugary food to get instant energy at regular energy to our brain. क्या होता है कि हमने बहुत बहुत गैप रख लिया. जैसे मैंने पहले ही बोला कि आपको हर 2 या 3 घंटे पे खाना खाना है. समझो आपने नहीं खाना खाया, तो हमारा ब्रेन क्या मांगता है, एनर्जी. काम बिकॉज ब्रेन तो कांस्टेंट काम करता है, बॉडी भी कांस्टेंट काम करती है, तो सबको एक एनर्जी तो चाहिए ना. तो वो एनर्जी कहाँ से आएगी अगर आप उस टाइम पे क्या बोलेगा ब्रेन, मुझे इंस्टेंट एनर्जी है, मुझे इंस्टेंट एनर्जी. तो आप क्या करेंगे, शुगरी थिंग्स पे ही जाएंगे, क्योंकि वो मैसेज ब्रेन से आता है और बॉडी उसको रिकलेक्ट करता है. और बॉडी क्या बोलता है, आपका हाथ स्वीट पे या शक्कर पे या गुड़ पे या बिस्किट्स पे, व्हाटएवर जो भी आपके घर में अनहेल्दी फूड्स है, वो सब पे ही जाएगा. सो आपको ध्यान रखना है कि मैं हर 2-3 घंटे पे खाना खाऊं. उससे क्या फायदा है कि ईटिंग एट रेगुलर इंटरवल प्रोवाइड्स कांस्टेंट एनर्जी एंड कीप्स अवर मेटाबॉलिज्म एट स्टेडी रेट. इट ऑल्सो ऑफर्स फीलिंग ऑफ फुलनेस एंड हेंस वी आर लेस टेम्प्टेड टू ईट शुगरी फूड बिटवीन मील्स. सो ध्यान रखिए कि आपको हर 2 या 3 घंटे पे खाना खाना है अगर आपको शक्कर या स्वीट्स खाने की क्रेविंग्स को दूर करना है. डू नॉट एलिमिनेट शुगर कम्प्लीटली. मैंने आपको पहले ही बताया, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आपको शुगर नहीं खानी, आप खाइए, बट यू कैन रिड्यूस शुगर इनटेक
डोंट एलिमिनेट कंप्लीटली फ्रॉम डेली फूड. कब खाना है, कैसे खाना है, वो आपको मालूम होना चाहिए. देन अगेन एक्सरसाइज, इंपॉर्टेंस ऑफ एक्सरसाइज. एक्सरसाइज योर स्ट्रेस आउट. मैंने पहले ही बोला कि आप स्ट्रेस में रहेंगे, आप ज्यादा शक्कर वाली चीज खाएंगे, ज्यादा स्वीट खाएंगे, लेकिन अगर आपने एक्सरसाइज किया है तो वो स्ट्रेस को रिड्यूस करेगा, उससे आपकी जो क्रेविंग है शुगरी फूड के तरफ वो भी कम हो जाएगी. सो शुगर इन सॉरी exercise your stress out. Exercise alone is potent enough to increase the levels of feel good hormone. Next is eat more fruits. You know, fruits are our nature's candy. Candy माने जो हम lollipop खाते हैं ना, वही वाली candy की बात कर रही हूँ. The fruits are natural sweeteners. अगर आपको sweet खाने की इतनी ही craving से, you can have one apple, you can have one strawberry, you can have one orange, you can have 2-3 cherries. It will satiate our sugar craving and it will not give you any calorie, right? Because fruits contains vitamins, vitamin fit food. So you can have it any quantity, right? So it will reduce your sugar craving. Eat complex carbohydrate. Iska kya matlab hai? कि आपको होल ग्रेन्स आपके खाने में बढ़ानी है, पल्सेस ज्यादा खाने हैं, अदर कॉम्प्लेक्स कार्ब्स है जो आपकी शुगर क्रेविंग को, बिकॉज इससे क्या होता है कि जो कार्ब खाते हैं तो हमारा जो शुगर रिलीज है, कार्ब में से भी शुगर तो मिलता ही है, तो वो स्लो कर लेता है और हमारी बॉडी में शुगर स्लो स्लो रिलीज होता है. उससे क्या हमको ऐसा फीलिंग आता है कि हमारा पेट एकदम फुल है. तो दूसरा पॉइंट ये है कि इसी वजह से आपको शुगर रिचेस खाने का क्रेविंग भी कम होगी. देन यू कैन एड फाइबर टू मील और ड्रिंक लाइक बेसिल सीड्स, फ्लैक्स सीड्स, चिया सीड्स. They are the good fibers you can add in your drink. कैसे ये कर सकते हैं कि आप खाने के पहले जो भी पानी पीते हो तो वो पानी में आधा घंटा पहले ही थोड़े से 1 teaspoon फुल चिया सीड्स डाल दीजिए और वो पानी को ऐसे ही रखे, फिर आधे घंटे के बाद वो पानी पी के फिर आप अपना खाना खाइए आधे घंटे के बाद. उससे आपका पेट में थोड़ा फुलनेस लगेगा और इवेंचुअली आप ज्यादा खाने वाले होंगे तो कम खाना खाएंगे एंड वो खाने के बाद का जो स्वीट का क्रेविंग है उसको भी दूर करेगा. ओके, सो आई होप एवरीवन इज वेल विद शुगर शुगर क्रेविंग्स, राइट? अगर इससे रिलेटेड कुछ पूछना है तो आप Q&A बॉक्स में टाइप कर सकते हैं. सो नाउ आई लव टू गिव यू डाइट टिप्स, सम डाइट टिप्स विच आर वेरी मच यूजफुल इफ यू इनकॉर्पोरेट इन योर डेली रूटीन. Start your day with low-calorie foods like fruits, vegetable juice, salad. Vegetable juice में आप क्या क्या ले, कच्चा टमाटो का जूस, कच्ची दूधी का जूस, कच्चा ये कुकुम्बर जूस विद बेजिल, बेजिल यानी तुलसी जो अगेन हमारे इम्यूनिटी को बढ़ाता है, वो सब आप ले सकते हो. सलाड ले सकते हो, सुबह में आपने कुकुम्बर टमाटो का सलाड खा लिया. Have omega-3 fatty acid in the morning like flax seed, nuts, pumpkin seeds, sunflower seeds. These are very good fat for body. यहाँ पे मैं एक suggestion करूँगी कि आप ये सब seed mix करके equal quantity में आपके लिए seed cocktail बना सकते हैं. वो कैसे? आपने थोड़ा flax seed लेना है, थोड़ा pumpkin seed लेना है, थोड़ा nuts लेगा, depending on your choice and your taste, right? तो flax seed, nuts, pumpkin seeds, sunflower seeds. ये सबको आप मिला के डब्बे में एयरटाइट जार में भर दो और रख दो अपने डाइनिंग टेबल पे या प्लेटफॉर्म पे, ताकि हर कोई आपके घर में उठ के एक चम्मच उसमें से खा सके और आपके साथ आपके हर घर के हर मेंबर की हेल्थ बढ़ जाए. सो इट्स अ वेरी गुड आइडिया टू कीप दिस थिंग ओवर द प्लेटफॉर्म. सो आप सुबह में उठेंगे तो आप भूल नहीं जाएंगे कि मुझे अब ये खाना है, राइट? तो इट शुड बी इन फ्रंट ऑफ योर आईज. Eat 3 major meal and 2 mini meals as I told you earlier. Eat at every 2 hours of interval. Get plenty of fiber, fruits, vegetables, beans and whole grain. Fiber keeps you full longer and lowers the risk of heart disease and type 2 diabetes. Then snack smart. Iska kya matlab hai? Aapko hamesha ghar ke bahar jab bhi hum jaate hain, office mein kai kai logon ka meeting rehta hai,
चार बजे का मीटिंग लॉन्ग हो जाता है, 5 बजे 7 बजे 8 बजे तक मीटिंग चलता रहता है, एंड दे आर डिप्राइविंग ऑफ ईटिंग. हम लोग कहीं बाहर घूमने जाते हैं तो ट्रैफिक में जाम मिलता है और हमारा कार उधर ही फंस जाता है, और वो टाइम पे हमारे पास कुछ भी खाने के लिए नहीं रहता है, समझो वो टाइम पीरियड एक्सटेंड हो गया. फिर घर आके जो भी सामने दिखेगा वो मुंह में जाएगा आपके. सो ऑलवेज क्या करना है आपको, थोड़ा सिंग चना रखना है या थोड़ा मुरमुरा रखना है, या मुरमुरा सिंग चना मिक्स कर दीजिए, नट्स रखे, और आप जो भी ड्राई अच्छे वाले स्नैक्स है, सिंग चना, मुरमुरा, नट्स, तो उससे क्या होगा आपका मिड इवनिंग हंगर पैंग्स भी कम हो जाएगा. बिकॉज क्या प्रॉब्लम होता है, हम मॉर्निंग से आफ्टरनून तक तो झेल लेते हैं, लेकिन मेन स्टार्ट होता है 5 बजे. 5 बजे से रात को डिनर तक हमको बहुत भूख लगता है, क्योंकि पूरा दिन हमने काम किया होता है और बॉडी को एनर्जी चाहिए. सो वो टाइम पे यू हैव टू स्नैक स्मार्ट. आप क्या खाना खा रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या नाश्ता कर रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट है. यू कैन हैव स्प्राउट सलाड, यू कैन हैव पीनट सलाड, यू कैन हैव चिक पी सलाड इन द इवनिंग इफ यू आर एट होम. सो फाइंड योर बैलेंस बिटवीन फूड एंड एक्टिविटी. जैसे मैंने आपको बोला कि आप जितना खा रहे हो उतना ही आप एनर्जी स्पेंड कर रहे हो, एक्टिविटी कर रहे हो, तो आपका वेट मेंटेन रहेगा. फॉलो रेनबो डाइट. इसका क्या मतलब है, यू कैन यूज रेड कैप्सिकम, ग्रीन कैबेज, येलो कैप्सिकम, पर्पल कैबेज, रेड कैरेट, यूज इट इन डेली रूटीन डाइट. एड 2 फ्रूट्स डेली इन योर डाइट. ये बहुत ही जरूरत है, क्योंकि ये सब चीज से हमको विटामिन्स और मिनरल्स मिलता है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ये सब चीज हमको कोई भी कैलोरी नहीं प्रोवाइड करती है. बच्चों के लिए मैं इतना ही कहूंगी, जो ग्रोइंग पीरियड में है बच्चे, उनके लिए 2 फ्रूट तो मस्ट है. अगर आप खाएंगे तो वो देख के आपका बच्चा खाएगा. पहले तो आप अपने रूटीन में इसको इनकॉर्पोरेट कीजिए कि मैं पहले 2 फ्रूट खाऊं, फिर तभी आपका बच्चा आपको देखे उसको फॉलो करेगा. एटलीस्ट 1 टाइम मील में दाल, रोटी, चावल, कर्ड, सब्जी, ये सब उनको खाना है बच्चों को. प्लेंटी ऑफ वाटर. बच्चे लोग आजकल तो बहुत ही ऐसा इश्यू हो गया है कि बच्चे लोग स्क्रीन के सामने बैठे रहते हैं और बहुत ही टाइम तक वो लोग पानी नहीं पीते हैं, और कम पानी पीने की वजह से उनको इरिटेशन होता है, फ्रस्ट्रेशन होता है, थकान लगता है, और इसके बारे में ना तो पेरेंट्स को मालूम होता है ना बच्चों को समझ आता है, मैं क्यों इतना चिड़चिड़ा हो रहा हूँ, मुझे क्यों इतनी थकान आ रही है. एटलीस्ट उनको हाइड्रेट रखिए, उनके साथ एक बड़ा सा बॉटल का पानी का बॉटल रखिए, और हर लेक्चर के बाद आप जस्ट गो एंड चेक दे पानी पिया है कि नहीं. आप जाके उनको इशारा से बोले ड्रिंक वाटर प्लीज, ये चीज उनके रूटीन में इनकॉर्पोरेट कीजिए. देन उनको नट्स भी खाना है, और हर बच्चे को चॉकलेट का क्रेविंग रहता है जैसे मैंने बोला आपको, उसके लिए आप एक चेंज कर सकते हैं कि चॉकलेट की बजाय उसको आप घर पे बनाया हुआ प्रोटीन बार दीजिए. अगर आपको प्रोटीन बार का रेसिपी चाहिए तो मैं ग्रुप में पोस्ट करूंगी रात को या कल सुबह तक, तो वो प्रोटीन बार हर कोई खा सकता है. जब भी उसको चॉकलेट खाने का मन हो, यू कीप दैट प्रोटीन बार रेडीली ऑन योर प्लेटफॉर्म, और वहां पे रखिए जहाँ पे चॉकलेट रखते थे पहले, तो जाके बच्चा वही प्रोटीन बार खाएगा. उससे 2 चीज होगा, प्रोटीन से उनके ग्रोथ और डेवलपमेंट में बहुत ही फायदा होगा, और प्रोटीन खाने की वजह से उनके ब्रेन को, उनके मसल्स को, सब चीज को एक एनर्जी मिलेगा जो बहुत ही जरूरत है उनके ग्रोथ के लिए. देन अवॉइड सोया, ब्रोकोली, कॉलीफ्लावर इन थायराइड पेशेंट्स, बिकॉज इसमें एक एंजाइम्स रहते हैं जो हमारी थायराइड और पिट्यूटरी ग्लैंड के लिए ठीक नहीं है. ऑलरेडी आपका थायराइड हार्मोन इम्बैलेंस है, उसको ज्यादा इम्बैलेंस करता है. देन देर आर सम सुपर फूड्स यू हैव टू इनकॉर्पोरेट डेली इन योर रूटीन डाइट. वो क्या है, स्प्राउट्स, रागी, ज्वार, बाजरा, लेग्यूम्स, पल्सिस, दे आर दी गुड सोर्स ऑफ प्रोटीन एंड कैल्शियम, एंड वन मस्ट इंक्लूड देम इन रूटीन डाइट. देन ईट सीजनल एंड रीजनल फ्रूट्स, बिकॉज ये बहुत ही जरूरत है, क्योंकि हम ही नेचर के पार्ट है. नेचर ने एक ऐसी स्मार्ट सिस्टम है जो भगवान ने जो बनाया है, कुदरत, वो इतना स्मार्टली बनाया है. आप खुद भी कभी सोचो आराम से बैठ के कि आम के पेड़ को कैसे मालूम कि मुझे गर्मी में ही आम देना है, एप्पल के पेड़ को कैसे मालूम कि मुझे विंटर में ही एप्पल देना है. सी इट्स अ रियल रियल मैजिक. हमको नेचर से सीखना है. कभी आपने ये देखा है कि आम का पेड़ ने विंटर में आम दिया? नहीं, बिकॉज दैट इंटेलिजेंस इज देयर इनसाइड दैट
सीड ऑफ मैंगो कि नहीं भाई मुझे ग्रो होना है यही टाइप पे और मुझे फल देना है यही टाइम पे. यू कैन हैव मैंगो बट इन द मॉर्निंग इन द ब्रेकफास्ट आप खा सकते हो. डायबिटिक्स ऑल्सो कैन हैव वन मैंगो अ डे बट वो कैसे खाना है कब खाना है वो आपको मालूम होना चाहिए. सो ड्रिंक ग्रीन टी और आपका रेगुलर टी कॉफी 15 to 30 minutes बिफोर और आफ्टर स्नैक. क्यों? क्योंकि अगर आपने ये चीज ग्रीन टी में क्या होता है आज सब सबको मालूम है कि ग्रीन टी में एंटीऑक्सीडेंट रहता है और एंटीऑक्सीडेंट हमारे मेटाबॉलिक प्रोसेस को बढ़ाता है हमारे सेल्स को रिजुविनेट करता है ये सबको मालूम है. लेकिन वो एंटीऑक्सीडेंट अगर आपने खाने के साथ नाश्ते के साथ लिया दोनों साथ में एक बार आप सिप ले रहे हो ग्रीन टी का और एक बार आप एक तरफ आप नाश्ता कर रहे हो तो जो एंटीऑक्सीडेंट आप सोच रहे हो कि आपकी बॉडी को मिल रहा है वो मिलता नहीं है. क्योंकि हमारा बॉडी कंफ्यूज हो जाता है कि मैं खाना पचाऊं या इसमें से एंटीऑक्सीडेंट लूं. तो ऐसा मत कीजिए. सेम चीज आपका टी कॉफी में भी होता है. अगर आपने ब्रेकफास्ट के साथ टी लिया जो हम सब गुजराती लोगों को आदत है थेपला हांडवा मुठिया जो भी ब्रेकफास्ट में हुआ हम लोग चाय के साथ लेते हैं उससे क्या होता है जो भी उसमें इंग्रेडिएंट रहता है जैसे पालक है मेथी है जो भी वो नाश्ते में रहता है उसमें जो न्यूट्रिएंट्स है वो चाय के साथ जाते ही डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और वो हमारे लिए वो न्यूट्रिएंट काम का ही नहीं रहता है. तो इससे बेहतर है आप चाय कॉफी और ग्रीन टी जो भी आपको आपको पीना है पीजिए लेकिन आपको 15 और 30 मिनट्स पहले नाश्ते से पहले या नाश्ते के बाद लीजिए. दैट विल बी मोर बेटर. एंड अगेन ग्रीन टी भी आपको शाम को 5 बजे से पहले पीना है 5 बजे के बाद आपको ग्रीन टी भी नहीं पीना है. लास्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट अगर आप इसमें से कुछ याद रखना चाहते हो टेक अवे अगर आपका है आज का तो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है मेक अ हैबिट ऑफ राइटिंग फूड डायरी. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. क्या होता है फूड डायरी क्या है आपने आज दिन भर में जितना खाया जितना पानी पिया क्या एक्सरसाइज किया क्या नहीं किया कितना आप बैठे वो सब अगर आपने लिखा रात को सोने से पहले विद दैट टू डू लिस्ट यू कैन हैव टू राइट अ फूड डायरी ऑल्सो. ये सब इतने काम के है ना क्योंकि अगर आपने टू डू लिस्ट के लिए टाइम निकाला फूड डायरी के लिए काम टाइम निकाला बेचारी अनुपमा को क्या करेगी उसको देखने कौन आएगा. अनुपमा सोचेगी यार ये सब किधर गायब हो गए आजकल दिखते नहीं है राइट. सो मेक अ हैबिट ऑफ हैविंग फूड डायरी बनाने से हम अगर आपने 7 दिन कंटिन्यूअस एक आप एक्सपेरिमेंट कीजिए खुद के साथ. मैं ये नहीं बोलती मैंने बोला तो आपको करना ही है. आप एक्सपेरिमेंट कीजिए कि मैं आज ये 7 दिन पूरा दिन में सुबह उठने से लेके रात के डिनर तक अगर डिनर के बाद भी दूध या कुछ भी खाने पीने की आदत है वो सब लिखा पूरा दिन में मैंने कितना ग्लास पानी पिया पूरा दिन में मैंने वर्कआउट किया नहीं किया अगर आपने इससे टिक मार्क किया तो आपको मालूम पड़ेगा 8वें दिन पे क्या कितना कैलोरी खा रहे हो कितना प्रोटीन खा रहे हो कितना आप पचा रहे हो कितना पानी पी के आपके बॉडी को हाइड्रेट रख रहे हो और कितना एक्सरसाइज करके आपके मसल्स को टोन कर रहे हो. तो आई अर्ज के प्लीज ये अपना टू डू लिस्ट के साथ एक मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ कि आप ये करिए. इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आपको आज नहीं मालूम पड़ेगा आप जस्ट 7 दिन तक इसको फॉलो कीजिए एंड If it is possible, let me know the changes in your routine life. So, this ends our today's topic, but this is not the end of this session, right? I promise you that there is a surprise activity for all of you. So, I think all of you have pen and paper with you. If yes, then please show thumbs up. If all of you have pen and paper with you, please show thumbs up. Okay, I think all of you have pen and paper with you. So, can we go for activity time, Tushar bhai? Yes, yes, definitely. And after that, the people might have lots of questions about fitness. And majority, all the ladies have the problem about obesity. I will answer them. Yeah, there are 2-3 questions already there in the chat box also. Okay, no problem. We will go in Q&A box. You read the question and I will answer. Yeah, definitely. Yeah, sure. So, yeah, it's time for activity now. Okay,
So what is the name of my activity? It is home weight proof checklist. Yeah. इसमें क्या करना है? See, मैंने हमारे घर में डिनर टेबल, हमारा किचन कैबिनेट, हमारा नाश्ते का कैबिनेट और हमारी कटलरी, वो सबको मिला के एक एक्टिविटी बनाया है जिसमें आपको क्या करना है कि इसमें जो भी सेंटेंस है उसके सामने अगर वो चीज आप कर रहे हो, फॉलो कर रहे हो, या वो चीज अगर आपके घर में है तो उसको राइट टिक करना है. जो चीज आप फॉलो नहीं कर रहे हो या आपके घर में नहीं है उसके लिए आपको रॉन्ग टिक करना है. समझ गए सब? शो मी थम्स अप. ओके, सो आपको टिक मार द स्टेटमेंट्स दैट फिट योर लाइफस्टाइल और अरेंजमेंट द बेस्ट, देन इवैल्यूएट योर स्कोर एट द एंड ऑफ चेकलिस्ट. ओके, सो आपको राइट टिक करना है अगर आप फॉलो करते हैं या वो चीज आपके घर में है. आपको रॉन्ग टिक करना है अगर वो चीज आप फॉलो नहीं करते हैं या वो चीज आपके घर में नहीं है. सो लेट्स स्टार्ट विथ टेबल, डाइनिंग टेबल और डिनर टेबल और लंच टेबल, वॉट एवर यू से. फर्स्ट पॉइंट, नो टीवी एट द डिनर टाइम और लंच टाइम. नो टीवी. आप अगर टीवी नहीं देखते हैं लंच और डिनर टाइम पे तो आपको राइट टिक करना है, अगर देखते हैं तो रॉन्ग टिक करना है. Then, no mobile or book while eating food. आप मोबाइल यूज नहीं करते हैं, बुक रीड नहीं. कई लोगों को ऐसी आदत थी खाना खाते खाते ऐसे ऐसे बुक रीड करते जाते हैं. तो अब वो चीज अगर आपके अंदर है तो आपको उसको राइट करना है, अगर नहीं है तो आपको रॉन्ग करना है. फ्रूट्स एंड सलाड्स आर मोस्ट विजिबल फूड ऑन डाइनिंग टेबल. अगर आपके डाइनिंग टेबल पे फ्रूट्स और सलाड्स पाए जाते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम तो आप राइट टिक कीजिए, नहीं पाए जाते तो रॉन्ग टिक कीजिए. फूड इज ईटन एट डेजिग्नेटेड प्लेस ऑफ ईटिंग. इसका ये मतलब है कि हर घर में एक पर्टिकुलर जगह रहता है जहां हम फुल फैमिली बैठ के खाना खाते हैं. जैसे डाइनिंग टेबल है, कई लोग किचन में नीचे बैठ के भी खाना खाते हैं, कई लोग का डाइनिंग टेबल हॉल में रहता है तो वो लोग वहां पे बैठ के खाते हैं. तो आप देखिए कि आपके घर में एक फिक्स जगह है जहाँ पे सब लोग मिलके बैठ के खाते हैं. अगर हाँ है तो राइट टिक कीजिए, नहीं है तो क्रॉस टिक कीजिए. सो आई विल गो नेक्स्ट स्लाइड. सेकंड, किचन कैबिनेट, यानी आपके नाश्ता, जब आप जहां पे आप नाश्ता रखते हैं वो जगह की बात है. क्या आपके किचन कैबिनेट में हेल्दी फूड्स विजिबल है, यानी हेल्दी फूड्स आर विजिबल फर्स्ट ऑन सेल्फ्स एंड अनहेल्दी फूड्स आर केप्ट बिहाइंड. अनहेल्दी फूड तो रहेंगे ही घर में, ये तो मैं बोलूंगी नहीं कि आप लोग आज ही से चिप्स बिस्किट सब निकाल दो, सबके घर में रहेंगे, राइट? तो हेल्दी फूड्स should be visible first on shelves and unhealthy foods are kept behind. अगर आपके किचन कैबिनेट में ऐसे आपने अरेंजमेंट रखा है तो राइट टिक कीजिए, अगर नहीं अरेंजमेंट है ऐसा तो क्रॉस टिक कीजिए. एंड हेल्दी स्नैक्स आर ऑलवेज प्रेजेंट एट होम. आपके घर में घर का बना हुआ खाना नाश्ता अगर हमेशा रहता है तो राइट टिक कीजिए, अगर बाहर का ही नाश्ता ज्यादातर रहता है तो रॉन्ग टिक कीजिए. लेट्स गो इनटू योर रेफ्रिजरेटर. आपके रेफ्रिजरेटर में कौन है? इन द रेफ्रिजरेटर सलाड्स, फ्रूट्स, इफ यू आर नॉन वेजिटेरियन, एग्स, मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स, दे आर केप्ट ऑन टॉप ऑफ द शेल्फ. क्या आपके टॉप शेल्फ में ये सब चीजें पाई जाती है? अगर नहीं तो क्रॉस कीजिए, पाई जाती है तो राइट टिक कीजिए. देर आर कट सलाड्स एंड फ्रूट्स ऑन टॉप शेल्फ इन द ट्रांसपेरेंट बोल और प्लेट. अगर है तो राइट की टिक, नहीं है तो रॉन्ग टिक. अनहेल्दी फूड्स आर केप्ट ऑन बॉटम शेल्फ. यस, अनहेल्दी फूड तो रहेगा ही फ्रीज में, तो आप कहाँ रखते हैं? सबसे नीचे के शेल्फ में या कहीं मिडिल शेल्फ में, अपर शेल्फ में, टॉप शेल्फ में? अगर आप बॉटम शेल्फ पे रखते हैं तो राइट टिक कीजिए, अगर आप नहीं रखते हैं ऊपर के शेल्फ में रखते हैं तो रॉन्ग टिक कीजिए. अब अनहेल्दी फूड, लेफ्ट ओवर पिज्जा, लेफ्ट ओवर बर्गर, लेफ्ट ओवर वेजिटेबल्स फ्रॉम होटल, दे आर आइदर कवर्ड इन एल्यूमिनियम फॉइल और कैप्ड इन डब्बास. अगर आप ये चीज फॉलो करते हैं तो उसको राइट टिक कीजिए, अगर नहीं फॉलो करते हैं तो रॉन्ग टिक कीजिए, क्रॉस कर दीजिए. क्रॉस नॉट रॉन्ग, क्रॉस टिक कीजिए. देर आर नो बिग बॉटल्स ऑफ कोल्ड ड्रिंक. अगर है तो एट अ गिवन टाइम ओनली वन और टू स्मॉल बॉटल्स आर कैप्ट. I am totally against of having cold drink in a refrigerator
मेरे घर में कोल्ड ड्रिंक कभी नहीं मिलेगा आपको, बिकॉज आई नो वॉट द कोल्ड ड्रिंक डज टू द प्लांट. अगर वो उसको मार सकता है तो मुझे भी मार सकता है, बिकॉज प्लांट एंड मी आर मेड अप ऑफ वन थिंग, राइट? इट इज ऑल्सो नेचर, आई एम ऑल्सो नेचर. सो आई नेवर केप्ट दिस कोल्ड ड्रिंक बॉटल इन माई फ्रिज, बट इफ यू हैव, इज इट स्मॉल और बिग? ओके, ब्रेड इफ इट इज देयर, इट शुड स्टोर्ड इन द बॉटम शेल्फ. अगर आपके घर में ब्रेड रखते हैं तो वो कहाँ रखते हैं आप? ऊपर रखते हैं तो क्रॉस टिक कीजिए, नीचे रखते हैं तो राइट टिक कीजिए. देन लास्ट वन डिश, नॉट अ लास्ट वन बाकी है, डिशवेयर. डिशवेयर में आपके घर में आपको कैसी प्लेट में खाना खाते हो, कैसे ग्लास में पानी पीते हो, कैसे ग्लास में जूस पीते हो, उस बारे में इधर मैंने क्वेश्चंस पूछे हैं. प्लेट्स आर स्मॉल इन साइज, दैट इज 9 to 10 इंचेस इन डायमीटर्स. अगर है तो राइट, और है और उसमें आप खाना खाते हैं तो भी आप राइट कर सकते हैं, लेकिन है और खाना नहीं खाते तो भी आप उस पर राइट टिक कीजिए. कल से स्टार्ट कीजिए. वॉटर ग्लासेस आर बिग इन साइज, एटलीस्ट 300 ml. अगर है तो राइट टिक कीजिए, नहीं है तो क्रॉस टिक कीजिए. अल्कोहल और नॉन वॉटर ग्लासेस आर टॉल एंड नैरो. अगर है तो राइट टिक कीजिए, नहीं है तो क्रॉस टिक कीजिए. जूस ग्लासेस आर 200 ml. अगर आपके घर में वो चीज है तो राइट कीजिए, नहीं है तो क्रॉस टिक कीजिए. टी कॉफी कप्स आर स्मॉल इन साइज, मैक्सिमम 150 ml. अगर है तो राइट टिक कीजिए, नहीं है तो क्रॉस टिक कीजिए. स्पून्स आर स्मॉल इन साइज. हमारे पास बड़े छोटे चम्मच रहते हैं, लेकिन आप कौन सी स्पून से खाना खाते हैं उसके लिए मैंने ये पूछा है. अगर आप छोटी चम्मच से खाना खाते हैं तो राइट टिक कीजिए, बड़ी चम्मच से खाना खाते हैं तो रॉन्ग क्रॉस टिक कीजिए. देन देयर इज अ बिग बोल फॉर स्ट्यू, सूप्स एंड सैलड्स. अगर आप बिग बोल में ये सब लेते हो, सूप के लिए बिग बोल है, दाल के लिए बिग बोल है, स्ट्यूज के लिए बिग बोल है, सैलड के लिए बिग बोल है, आप उसी में खाना खाते हैं, तो आपको ये सेंटेंस में राइट टिक करना है, और आप नहीं करते हैं वैसा चीज तो आपको क्रॉस टिक करना है. नाउ अगेन वी गो टू द किचन. There is a mixture or juicer for vegetable juice, not the one that removes the fiber. Juicer दो प्रकार के आते हैं, हम सबको मालूम है. जैसे जो भी कई juicer आजकल ऐसे निकले हैं कि जो fiber को भी निकाल देता है, यानी जो भी हम अगर समझो orange खाते तो उसके अंदर जो fiber रहता है उसको निकाल के सिर्फ आपको juice मिलता है. अगर आपके पास वैसा वाला juicer है तो क्रॉस टिक कीजिए. और अगर आपके पास अच्छे वाला मिक्सर है जो जूस और जूसर है जो फाइबर के साथ आपको देता है होल वेजिटेबल जूस देता है, तो आप उसको राइट टिक कीजिए. ओनली फ्रूट्स और हेल्दी स्नैक्स आर ऑन किचन प्लेटफॉर्म. जैसे मैंने आपको बोला कि आपको कॉकटेल सीड कॉकटेल आपको प्लेटफॉर्म पे रखना है, आपको फ्रूट्स प्लेटफॉर्म पे रखना है, आपको प्रोटीन बार प्लेटफॉर्म पे रखना है, लेकिन इसके बजाय आपके प्लेटफॉर्म को आचार विचार वो सब अगर सजा रहा है आपके प्लेटफॉर्म को तो बड़ा सा क्रॉस कीजिए. नाउ वी गो टू द बेडरूम और टीवी रूम. बेडरूम में अगर आपके आपके बेडरूम में आप खाना रखते हो या खाना खाते हो तो बिग क्रॉस, नो फूड इज केप्ट इन द बेडरूम. अगर ऐसा है तो आप राइट कीजिए, अगर ऐसा नहीं है तो आप क्रॉस कीजिए. यू डोंट ईट फूड इन बेडरूम और टीवी रूम. अगर आप बेडरूम या टीवी रूम में खाना नहीं खाते हैं तो आप राइट क्रॉस कीजिए, अगर खाना खाते हैं तो रॉन्ग क्रॉस कीजिए. यू ऑलवेज हैव एक्सेस टू वाटर. आपके बेडरूम में हमेशा एक पानी का बॉटल भरा पड़ा मिलना चाहिए. अगर ऐसा आप सिस्टम फॉलो करते हैं, ऐसा रूटीन है आपका, तो आप राइट क्रॉस कीजिए, अदरवाइज रॉन्ग. ओके, सो ये हमारा एक्टिविटी है, उसको यहाँ कंप्लीट करता है. अब आप सबको क्या करना है, आपने जितने भी सेंटेंस पे राइट टिक किया है ना, राइट टिक उसको ही सिर्फ काउंट करना है. तब राइट टिक को काउंट कीजिए और चैट बॉक्स में लिखिए कि आपके स्कोर्स क्या है. उसके बाद में आपको स्कोर्स बताऊंगी कि किसको कितना स्कोर मिला है. ओके, आई एम गिविंग यू 1 मिनट ऑफ टाइम, प्लीज काउंट एंड राइट इन द चैट बॉक्स. Thank you.
ओके ओके, सिर्फ 8 लोगों ने लिखा है या काउंट द स्कोर, नहीं तो मैं ये सरप्राइज नहीं खोलूंगी कि कितना स्कोर आया तो पास या फेल या इम्प्रूवमेंट की जरूरत है. वो हम स्कूल में जाते थे तो पता है ना, टीचर स्कोर से यानी मार्क्स बताते थे. आप सबको आज मैं आपके मार्क्स बताने वाली हूँ कि आप घर में कितना स्मार्टली काम करते हैं. गुड या सो आई एम शोइंग द स्कोर बोर्ड नाउ. लेट्स सी द स्कोर बोर्ड. So, if you are more than or equal to 22, 15 to 21 अगर आपका स्कोर है तो यू कैन इम्प्रूव. अगर 15 से कम स्कोर आया है तो यू नीड अर्जेंट एक्शन, अदरवाइज इट इज वेरी डिफिकल्ट टू बी हेल्दी एंड फिट, राइट? सो ये हो गया आपका स्कोर बोर्ड. तुरंत से आपको अपने किचन में क्या चेंजेस लाने हैं, डाइनिंग टेबल पे क्या चेंजेस लाने हैं, कपबोर्ड में क्या चेंजेस लाने हैं, जूसर मिक्सर में क्या चेंजेस लाने हैं. सब मेल पीपल मुझे मारेंगे, मैडम ने नया जूसर लेने का बोल दिया, अभी जूसर वो वाला रहा तो ऐसा मत करना. बट ये एक प्रैक्टिकल चीज बताया मैंने, जो चीज हम अनकॉन्शियसली फॉलो करते हैं. आज ये एक्टिविटी करने के बाद आई थिंक सबको ये समझ में आ गया होगा कि हम हमारे लिए और हमारे फैमिली के लिए कितना गलत सब करते हैं हेल्थ वाइज, और क्यों हमारे फैमिली में ज्यादा एसिडिटी की तकलीफ है, क्यों ज्यादा फ्रस्ट्रेशन का प्रॉब्लम है. ये सब आपको इससे मालूम पड़ेगा. अगर आप सब चीज सही मात्रा में और सही तरीके से यूज करेंगे तो हमेशा हेल्दी एंड फिट रहेंगे. सो With this, we complete our journey from knowing importance of nutrition in our daily diet to know how to beat sugar cravings. Last but not the least, I want to say, avoid packaged food. Eat healthy and natural food. Eat more raw vegetables. Eat 2 to 3 fruits per day. Drink plenty of water. Do regular exercise and walk. Sound sleep is a recovery period for body. So give importance to get proper sleep. Keep your mind calm, worry less, and enjoy and each and every moment of life. Okay? So thank you so much. Thank you so much. I hope मैंने आप सबको कुछ नया आज बताया है और आपकी life में ये useful हो. आप उसको follow करें और हमेशा healthy, active और happy रहे. यहाँ पे मैं मेरे एक पेशेंट है मिस्टर हर्ष करके, उनको बोलने के लिए बुलाना चाहती हूँ. हर्ष वॉज 110 केजी व्हेन ही अप्रोच मी फॉर डाइट काउंसलिंग इन द मंथ ऑफ जून. आई थिंक 16th ऑफ जून ही स्टार्टेड, 16th ऑफ जुलाई ही स्टार्टेड हिज वेट लॉस जर्नी. आगे क्या हुआ कैसे हुआ आपको हर्ष ही बताएंगे. हर्ष आर यू देयर? हर्ष यू कैन म्यूट योरसेल्फ. तुषार भाई हर्ष को म्यूट अनम्यूट करेंगे अगर वो है तो. आई थिंक हर्ष इज नॉट देयर. आई कांट फाइंड एनी हर्ष. इज इट हर्ष? नो इट इज ही इज हर्ष. नो आई कांट फाइंड हिम. ओके फाइन. आई थिंक ही माइट नॉट एबल टू जॉइन द मीटिंग. But I have some 2 or 3 patients and I didn't get time to get their reviews. That is okay with me. And now we can move to the Q&A box and ask whatever you want to ask. Yeah, there are some question. It's earlier question was there that whether only wheat khane se, gehu khane se body badhta hai kya? Ek minute hai. Tushar bhai, abhi mujhe unshare karna hai screen. Escape karu? Yeah. I just escape, huh? Cancel that thing. Yeah, I'm canceling. Okay, fine. Now. I yeah. So, a question is that, कि क्या अब सिर्फ गेहूँ खाने से body बढ़ता है क्या? It depends कि आप गेहूं कब खाते हो और कितनी मात्रा में खाते हो. मैं ये नहीं बोलती कि गेहूं में ग्लूटेन है तो उसको एकदम से बंद कर दीजिए. जैसे मैंने आपको पहले ही बताया है कि
कार्बोहाइड्रेट हमारे बॉडी के लिए बहुत जरूरत है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, राइस और वीट दोनों ही कार्ब है, और हम गुजराती लोग क्या करते हैं कि दो तीन रोटी भी खाया, उसके साथ एक बाउल भर के राइस भी खा लिया, तो दोनों चीज कार्ब हुआ। तो अगर आप इतना सारा कार्ब खाएंगे तो आपको वो आगे जाके आपके वेट गेन करने ही वाला है। आप गेहूं खाइए, लेकिन आप उसको लंच में खाइए। लंच में अगर गेहूं का चपाती लेते हैं तो आप रात को ज्वार का, रागी का या कोई और कॉम्प्लेक्स कार्ब का रोटी ले लीजिए, तो वो आपको बैलेंस करेगा। आई एम नॉट टेलिंग यू दैट स्टॉप गेहूं, बट यू हैव टू बी स्मार्ट इनफ कि अगर मैं गेहूं खा रही हूँ तो मुझे राइस नहीं खाना है, अगर मैं राइस खा रही हूँ तो मुझे रोटी नहीं खाना है। तो ऐसा लोगों में ऐसा मान्यता है कि सिर्फ आपने यानी कि राइस खाने से ना बॉडी ज्यादा बढ़ती है। जी नहीं, ये एक मिथ है, एक मिथ है। आप राइस कब खाते हो, कितनी क्वांटिटी में खाते हो, उसके ऊपर बहुत मायने रखता है। आपको मालूम है हमारे एंसेस्टर्स दाल चावल के साथ घी डाल के खाते थे, लेकिन फिर भी उनको कभी भी हाई ब्लड प्रेशर का, कोलेस्ट्रॉल का कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आया। क्योंकि वो लोग उतना पचाते थे। हम लोग क्या करते हैं, राइस खाते हैं और फिर सो जाते हैं। आप वो चीज खाते हो तो दैट मींस के राइस अभी खाना चाहिए मॉर्निंग को, यानी कि समझो लंच में राइस लिया तो लंच में राइस लीजिए, आप रोटी मत खाइए, आप राइस लीजिए। राइस राइस वेजिटेबल वन पॉट मील खा सकते हो। अगर आपको रात को राइस खाना है तो यू हैव टू टेक दैट, आपको डिनर 7:30 से 8 बजे के टाइम पे कर लेना है। Okay. और आप राइस रात को भी खा सकते हो, लेकिन जैसे कि बोला मैंने कि सिर्फ खाने को नहीं आपको इनकॉर्पोरेट करना है, आपको उसके साथ एक्सरसाइज और वॉक और दूसरी दो तीन चीजों को भी ध्यान रखना है। जैसे मैंने बोला कि अगर आपने 8 बजे खाना खाया, आप 8:30 बजे वॉक ले लीजिए 30 to 45 minutes, तो वो राइस को पचा लेगा। प्रॉब्लम ये होता है कि हम लोग खाना खाते हैं उसको पचाते नहीं है, उसकी वजह से वो चीज एनर्जी की बजाय कैलोरी में कन्वर्ट हो जाती है। ओके, और एक क्वेश्चन ऐसा है, एज यू से ड्रिंक 30 मिनट्स बिफोर एंड आफ्टर वाटर, बट दोज हु आर टेकिंग मेडिसिन हाउ दे कैन वेट? कोई भी मेडिसिन, जैसे डायबिटिक मेडिसिन आप खा रहे हो, तो उसमें भी अगर आप पानी के साथ गोली खा लेते हैं तो चलता है। और एक एक दो दो घूंट पानी के साथ अगर आपने खाया है मेडिसिन, तो उससे कुछ आपका नुकसान नहीं होने वाला है। अब खाने के तुरंत पहले 2 घूंट पानी के साथ खा सकते हो दवाई, और आधे घंटे पहले भी खा सकते हो। लेकिन अगर जो हाईली डायबिटिक पर्सन है तो उनको मैं यही रेकमेंड करूंगी, आप आधा घंटा पहले पानी पी लीजिए, और खाने के तुरंत पहले 2 घूंट के साथ अपना गोली खा लीजिए। गोली खाने के लिए कितना पानी चलेगा, 1 ग्लास तो पीने की जरूरत है नहीं। ओके, वेरी नाइस। या एंड वन मोर क्वेश्चन वाज देयर, नट्स में पीनट्स खा सकते हैं क्या, बिकॉज़ वेट पुट ऑन होता है पीनट्स से? ये मिथ है। ये मिथ है कि पीनट से वेट पुट ऑन होता है। आपको मालूम होना चाहिए कि पीनट कब खाना है। आप सिंग चना खाइए, इट इज अ वेरी गुड हंगर पैंग्स, आपको उसका इवनिंग में बहुत भूख लगता है ना, तब आप सिर्फ इतना मुट्ठी भर सिंग चना खाएंगे ना, तो आपको बहुत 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 फुल फील होगा। और वो खाने के बाद आपने 1-2 ग्लास पानी पी लिया, तो आपको मैं बैट लगाती हूँ 1 घंटे तक भूख नहीं लगेगा, एंड वो 1 घंटे में आपका डिनर का टाइम हो जाएगा। पीनट्स आप खा सकते हैं इन द मॉर्निंग, जैसे मुझे आप स्वीट कॉकटेल बनाइए, जैसे आप उठते हैं तो आपको अच्छी फैट खानी है, तो आप वो पीनट को कॉकटेल में ऐड कर सकते हैं। सेका हुआ पीनट रहता है, रोस्टेड पीनट, वो आपके स्वीट कॉकटेल में डाल दीजिए। जैसे मैंने बोला अलसी है, सनफ्लावर सीड एंड ऑल दैट नट्स, यू कैन ऐड पीनट्स ऑल्सो, बिकॉज हर कोई को बादाम अखरोट नहीं जमता है, यानी हर कोई उतना कैपेबल नहीं होता है कि बादाम अखरोट का है। यू नो पीनट क्या बोलते हैं, पीनट को वो गरीब लोगों के लिए बादाम है। पीनट इज वेरी गुड सोर्स ऑफ गुड फैट। या आई नो, वो क्वेश्चन भी है हमारे पास में कि क्या हम ड्राई फ्रूट खा सकते हैं क्या मॉर्निंग में जब भी? हाँ हाँ, देखिए ड्राई फ्रूट खाइए, लेकिन उसका भी एक लिमिट होना चाहिए। 16 बादाम खाएंगे तो आपको 100 किलो कैलोरी मिल जाता है सुबह में। हर कोई 16 बादाम खाने नहीं वाला है, राइट? तो आपको 2 बादाम, 2 काजू, 2 वॉलनट शेल्स, बिकॉज वॉलनट में बादाम से ज्यादा एनर्जी कैलोरी होता है। लेकिन आप क्या कर सकते हैं कि वो वॉलनट को बादाम और दूसरे नट्स के साथ खाएंगे तो
आपको सभी नट्स का अलग अलग विटामिन मिल सकेगा. जो चीज बादाम में है वो वॉलनट में नहीं है, जो वॉलनट में है वो काजू में नहीं है. अगेन आई एम टेलिंग यू मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि काजू और पिस्ता भी हमारे बॉडी के लिए बहुत लाभदायक है बिकॉज उसमें बहुत सारा विटामिन रहता है. लेकिन अगेन आई एम टेलिंग यू कुछ भी खाओ उसका एक मिनिमम क्वांटिटी होना चाहिए. ऐसे मैंने बोला कि कोई भी चीज मैक्सिमम अगर खाया आपने तो आपको नुकसान ही करेगा, भले फिर वो नट्स हो या सींग चना हो या कुछ भी हो. तो उसको अगर अच्छे से काउंट में खाया आपने तो आपके बॉडी को बहुत फायदेमंद साबित करेगा. Yeah, you know, another question is, anything for dark circle and glowing face? I have dark circle, you can see it. See, dark circle ke pe to maine PhD kiya hai because I have dark circle. और ग्लोइंग स्किन के लिए तो मैं आपको बता सकती हूँ, आप बहुत सारा पानी पीजिए. जैसे मैंने आपको बोला रेनबो डाइट, आप रेनबो डाइट फॉलो कीजिए. उसमें बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन्स रहते हैं. ज्यादा से ज्यादा हाइड्रेटेड फ्रूट्स खाइए जिसमें ज्यादा पानी रहता है, जैसे वाटरमेलन है, मस्क मेलन है, सब मेलन आप लीजिए. इसमें पानी की मात्रा ज्यादा रहती है. और डार्क सर्कल के लिए एक ही बोलूंगी, डार्क सर्कल क्यों होता है उसके बहुत सारे रीजन है. फर्स्ट थिंग, अगर आपको हेरिडिटरी है डार्क सर्कल तो उसके पीछे मेहनत मत कीजिए, लेकिन आप डार्क सर्कल के साथ जीना शुरू कर दीजिए. आप डार्क सर्कल की तरफ मत देखिए, आप ये देखिए कि दूसरी कौन सी पॉजिटिव चीजें हैं आपके फेस पे. मे बी आपकी आंखें अच्छी हो, मे बी आपका स्माइल अच्छा हो, मे बी आपकी नोज अच्छी हो, बहुत सारी चीजें हैं. और डार्क स्किन, लाइट स्किन, फेयर स्किन, उसका भी ये जमाने में कोई वो मायना नहीं है. आपको मालूम है मसाबा गुप्ता, शी इज अ लीडिंग फैशन डिजाइनर. उसको ये पूछने नहीं आता है कोई, यार एक काली है इसको कौन ले. आप देखिए मसाबा गुप्ता का प्रोफाइल, शी इज द टॉप मोस्ट फैशन डिजाइनर ऑफ इंडिया. क्या वो काली नहीं, क्या वो गोरी है? नहीं. सो डोंट एवर थिंक ऑफ काला गोरा. हाँ, स्किन को आपको शाइन और फ्रेश फील कराना पड़ेगा, भले वो काली हो या गोरी हो, राइट? बट आपको डार्क सर्कल के पीछे नहीं पड़ना है. हाँ, डार्क सर्कल के लिए हमारे दादी नानी ने बहुत सारे दिए हुए हैं. कच्चा पोटेटो का स्लाइस है, उसको आप रखिए आंख के ऊपर, फिर कुकुम्बर स्लाइस को रखिए, बादाम का तेल का मालिश कीजिए, वो सब कीजिए आप. उससे क्या होगा, ये जो झुर्रियां आती है वो कम हो जाएगी. और आपकी ये स्किन है ना बहुत पतली रहती है, बहुत पतली रहती है. उसकी सनस्क्रीन, बिना सनस्क्रीन लगाए जब आप धूप में जाते हैं तो पहले वो इसको डैमेज करता है, ये स्किन को डैमेज करता है. तो अगर डार्क सर्कल कम करना है तो यू मस्ट बी, यू हैव टू कीप हाइड्रेटेड योरसेल्फ. Put all these dadi nani vaida, like this potato slice and cucumber slice, I'm not against that. Apply badam oil, pure badam oil, in a circular motion. Fourth one is drink plenty of water. And sunscreen apply kijiye achhi brand ka. धूप में या इवन आप घर में भी गैस के सामने काम करते हो तो अगर बिना सनस्क्रीन लगाएंगे काम करेंगे तो वो चीज आपकी स्किन को डैमेज करता है. तो आई एम रिक्वेस्टिंग ऑल द हाउसवाइफ, प्लीज अप्लाई सनस्क्रीन एंड गुड विद गुड मॉइस्चराइजर आफ्टर बेथिंग. क्योंकि वो आप सबको मालूम नहीं है कि वो गैस का फ्लेम आपको कितना, आपकी स्किन को कितना डैमेज कर सकता है. उससे आपको बहुत सारे यहाँ पे दाग भी आ जाते हैं, डार्क सर्कल बढ़ जाते हैं. एंड देन यू विल थिंकिंग कि ये डार्क सर्कल जा क्यों नहीं रहे. यू कैन ऑल्सो अप्लाई एलोवेरा जेल एंड डू वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू, इट इज अप टू यू. सो बी फोकस ऑन योर फ्रेश स्किन, नॉट ऑन द डार्क सर्कल और टेढ़ा मेढ़ा नोज और काला होंठ और एनीथिंग लाइक ब्लैक डार्क और गोरा स्किन. ओके, वेरी वेल एक्सप्लेन्ड. एनीबडी एल्स वॉन्ट टू आस्क एनीथिंग? Avni, you wanted to ask? Sir, I want to ask one question, ma'am. हाँ जी बोलिए रानी जी. हाँ, good evening ma'am, namaste. Good evening रानी जी, नमस्ते. आपका ये बहुत बढ़िया, ऊपर वाले की कृपा है ma'am. अच्छा. मैम आपका सेशन इतना वंडरफुल था ना, आप बिलीव नहीं करेंगे, मैं लिख नहीं पाई इतना. मैंने सबकी फोटो आपके सब स्क्रीन की फोटो खींच ली आज. थैंक यू सो मच. आई विल मेक द नोट्स आफ्टर दैट व्हेन आई गेट टाइम. पहली बात. और दूसरी बात मैम, मुझे सिर्फ भगवान की दया से आई एम 53, आई एम फाइन, माय हेल्थ इज गुड. वेरी गुड, आप लग नहीं रहे हो 53 के. ओ माय गॉड, आई वॉक डेली 5 किलोमीटर चलती हूँ मैम रोज में.
ओके इट इज वेरी नाइस. और डाइट में जैसे आपने बोला उसमें 19-20 करना है, बाकी स्टैट्यूट सब बहुत अच्छा कर रही हूँ, वैसे ही कर रही हूँ. मेरे को सिर्फ एक ही चीज पूछनी है, मेरे बहुत सालों से ऐसा हाल है कि मेरी खांसी नहीं जाती है, दुनिया भर के टेस्ट कर लिए कुछ नहीं निकलता है. ये जो बार बार ना मेरे में इधर थ्रोट में ना जैसे कफ एक्लुमेट होता है और आई स्टार्ट कॉफिंग अचानक से, तो ये क्यों ऐसा तो नहीं कि कुछ खाने से हो रहा है? रानी जी, या मैं बताती हूँ आपको. रानी जी, पहली बात, अगर आपको इसे छुटकारा पाना है तो आप प्लीज मुझे पर्सनली बोलिए. Okay. अभी मैं आपको इतना ही बता सकती हूँ कि आपकी ये जो खांसी है वो दो रीजन की वजह से, या तो आपको किसी फूड की एलर्जी है या तो आपको एसिडिटी का प्रॉब्लम है. Okay. आपको डकार आती है कि आपको छाती में जलन होती है, क्या आपका पेट भारी हो जाता है खाना खाने के बाद, और क्या आपकी खांसी रात को सोने के बाद ज्यादा आती है, यानी जैसे ही आप लेटते हैं खांसी आना जल्दी शुरू हो जाता है. अगर रात को बहुत डिस्टरबेंस होता है मैम, ऐसा हाल हो गया अभी. मैम आपको बहुत चेंजेस करना पड़ेगा, लेकिन मैं अभी इतना डिटेल में नहीं बता पाऊंगी, उतना टाइम नहीं है हमारे पास. बट यू कैन लिंक विद तुषार भाई, ही विल गेट टू यू टू मी. तुषार भाई आप रानी जी को साथ जरा. व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज कि अभी मैं जो हमारा अल्केमिस्ट ग्रुप है वहां पे मैं एक क्वेरीज ग्रुप का लिंक शेयर कर रहा हूँ. जो भी जिसको भी कुछ भी पूछना है वो लिंक में अपना उसमें वो ग्रुप में आप भी है पूर्वी जी, तो सबके जो आपका रिलेटेड है न्यूट्रिशन के रिलेटेड वो आप उनको आंसर कर सकते हैं. नो प्रॉब्लम. सो एनीबॉडी हु वांट्स टू आस्क एनीथिंग, सो वन क्वेश्चन लिंक ऑफ क्वेरी ग्रुप इन द मेन ग्रुप, तो उसमें आप ज्वाइन करके आप पूर्वी जी से आप जो भी चाहे वो सवाल पूछ सकते हो. और मैं सर एक और चीज कर सकते हैं, आप पूर्वी मैम का एक नंबर डाल दीजिए, अगर हमारा इच्छा होगी तो कंसल्टेशन कर सकते हैं हम उनसे. क्या क्या मैं बोल रही हूँ कि अगर हमारी किसी की भी इच्छा हो, जैसे मेरी इच्छा है, तो पूर्वी मैडम से हम एक कंसल्टेशन ले सकते हैं. देखो अगर... हम पूर्वी मैडम के साथ में एक पूरा एक कोर्स ही लेके आ रहे हैं, उसमें वेट से लेके बहुत सारे आपके फिजिकल जो भी एलिमेंट है वो न्यूट्रिशन से कैसे हल होता है वो उसके बारे में हम लोग एक पूरा सेशन, एक पूरा बोले थे ना एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स लेके आ रहे हैं. अच्छा अच्छा ओके. तो प्लीज डू दैट कोर्स, तो आपको पूरा आपको उसमें वेट रिडक्शन भी मिलेगा और बहुत सारी चीजें आपको जानने को मिलेगी आपके बारे में, और यू कैन इम्प्रूव योर लाइफ एज वेल एज योर फैमिलीज लाइफ ऑल्सो. ओके लाइक आई विल गाइड यू मेंटली एंड फिजिकली आप कैसे फिट रह सकते हो, बिकॉज अकेले फिजिकल लेवल पे आप कुछ नहीं करोगे, यू हैव टू बी मेंटली एंड फिजिकली फिट. तो थैंक यू मैम, तुषार भाई विल लेट यू नो. थैंक यू मैम. बाकी मुझे कुछ नहीं प्रॉब्लम है, मैं ऐसे खांसी सी आपकी खांसी ठीक कर दूंगी मैं, डोंट वरी. थैंक यू मैम, थैंक यू. अभी मैंने आपको बता दिया है कि वी आर शेयरिंग दैट क्वेरीज लिंक इन द मेन ग्रुप, तो उसमें आप बता आप पूछ सकते हो. ओके सो कैन वी कंक्लूड द सेशन ओवर हियर. मैं ज्योत्सना जी कुछ पूछना चाहती हूं. ज्योत्सना मटूरी जी. यस मैडम. या आप कुछ पूछने जा रही थी? आई नो चना, बट व्हाट इज सिंग चना? रोस्टेड बेंगल ग्राम्स, रोस्टेड बेंगल ग्राम्स एंड खारी सिंग, रोस्टेड बेंगल ग्राम्स. ओके ओके, यू कैन फाइंड इट ग्रोसरी शॉप. ज्योत्सना जी अभी आपको सीखना पड़ेगा. But that a singer means again, I don't know that. मैं बताती हूँ आपको, आप ग्रोसरी शॉप में जाएंगे वहाँ पे आपको रोस्टेड बेंगल ग्राम्स की बहुत सारी वैरायटी मिलेगी. इफ इट इज पॉसिबल टेक दैट बिना नमक वाला, विदाउट सॉल्ट रोस्टेड बेंगल ग्राम एंड विदाउट सॉल्ट दिस पीनट्स. और अगर नहीं मिलता है तो यू कैन हैव दिट विद सॉल्ट के साथ भी आप उसको ले सकते हो. ओके थैंक यू मैडम. थैंक यू ज्योत्सना जी. अवनी यू वांट टू आस्क? Yeah, carry on. Ma'am, ये जो डायरी वाला टू डू लिस्ट है ना, सो आई यूज टू डू दिस. वेरी गुड. हाँ जी. देन होल नाइट वो ही दिमाग में चलता था और नींद नहीं आती. मैं समझी नहीं, आप वापस रिपीट कीजिए. बीच में बहुत आवाज़. फर्स्ट माय हैबिट वाज, आज का दिन शुरू हुआ, टुडे मॉर्निंग आई यूज्ड टू टेक 10-15 मिनट्स एंड आई यूज्ड टू राइट डाउन इन माय डायरी माय टुडेज वर्क. देन ग्रेजुअली आई स्टार्टेड डूइंग दिस एक्टिविटी वन नाइट प्रायर. मस्त दुबह हमें बहुत डिस्टर्बेंस है तुषार जी. आओ जैसा ले आना कुछ पैसा पैसा लो. प्लीज म्यूट योरसेल्फ. कौन बोल रहा है?
हाँ जी हाँ जी अवनी अवनी या या कैन आई सी अगर मैं समझी तो तुम ये बोलना चाहती हो कि आप हेलो प्लीज अवनी आप ये बोलना चाहती हो कि आप टू डू लिस्ट बनाते हो तो आप ज्यादा सोचते हो सोने के टाइम पे आई एम गेटिंग राइट पहले मैं सुबह को बनाती थी थिंग्स वर फाइन देन उस दिन मुझे ऐसा लगा कि आई कुड सेव सम मोर मिनट्स तो मैं अगली रात को बनाने लगी फॉर गोइंग टू स्लीप ओके एंड देन द होल नाइट आई हैड द सेम थिंग अरे कल उठना है कल ये करना है कल वो करना है एंड आई हाँ क्यों क्योंकि इसका कारण ये है कि आप एक ही चीज करते हो फॉलो सिर्फ लिस्ट बनाते हो कि आप अपने दिमाग को शांत करते हो रिलैक्स करते हो क्या आप मेडिटेशन करते हो सोने से पहले दिमाग को रिलैक्स करने की कोशिश करते हो क्या होता है ना आप टू डू लिस्ट बनाया और वो डायरी पेन रख के तुरंत आप सोने जाते हो तो क्या होगा मैंने पहले ही बोला कि जो चीज आप लास्ट करते हो आपका सबकॉन्शियस माइंड उसी को बार बार दिमाग में लाता रहेगा तो आपको अच्छे से नींद नहीं आएगा नींद आने के लिए आपको क्या करना है आपको टू डू लिस्ट पहले बनाना है देन आपको बाथ लेना है देन आपको रिलैक्सेशन करना है देन आपको मेडिटेशन करना है तो अगर स्टेप वाइज जाते हैं ना आपको तो आपने वो पहले स्टेप में क्या किया वो उसका इमेज माइंड में नहीं रहेगा आपके माइंड में क्या इमेज रहेगा कि अब मैंने मेडिटेशन किया रिलैक्सेशन किया एंड नाउ आई एम गोइंग टू स्लीप और अगर इससे भी अगर फायदा नहीं होता है तो यू कैन ट्राई योग निंद्रा यू विल गेट लॉट ऑफ मेडिटेशन ऑन यूट्यूब ऑन योग निंद्रा जिसमें क्या होता है हम इंस्ट्रक्ट करते हैं कि जो आपको हर एक पार्ट के ऊपर आपका ध्यान लेके जाना है जैसे आपको ध्यान लेके जाना है पहले सिर पे फिर आंखों पे फिर नाक पे फिर मुंह पे फिर कान पे गले पे छाती पे ऐसे करके पूरे हमारे जितने अंग है शरीर के उसके ऊपर धीरे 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 आपको वो ध्यान देके जाना है उसकी वजह से आपका दिमाग ना धीरे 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 नींद की कंडीशन में चला जाएगा और वो योग निंद्रा करते करते आपको कब नींद आएगा आपको मालूम नहीं पड़ेगा तो यू कैन डू दैट योग निंद्रा विल गेट ऑल द यूट्यूब पे आपको सब आप सिर्फ योग निंद्रा डालना वो उसमें सब आ जाएगा थैंक यू मैम और हमने जब ये ब्रह्म मुहूर्त का हमने 5 वीक का वो प्रोग्राम किया है अवनी यू शुड हैव जॉइंड अस ओके वी आर डूइंग मेडिटेशन इन ब्रह्म मुहूर्त एट 3:45 AM या आई रेड दैट मैसेज आई रेड दैट मैसेज या यू आर जस्ट रीडिंग द मैसेज यू आर नॉट जॉइनिंग इट 3:45 AM आई वोंट बी एबल टू जॉइन यू हैव टू मेक योर माइंड स्ट्रॉन्गर देन योर बॉडी आपका अपने दिमाग को स्ट्रॉन्ग करना है और एक बताती हूँ मैं यहाँ पे आप एक टिप देना चाहती हूँ सबको टिप देना चाहती हूँ एक रहता है ना 5 मिनट रूल 5 मिनट रूल क्या होता है कि समझो आपको आपने सुबह अलार्म रखा 5 बजे का हाँ और आपको आदत नहीं है 5 बजे उठने की आप 6 बजे उठते हो पहली बात अगर आप 6 बजे उठते हो और आपको आपकी हैबिट चेंज करनी है तो आपको 5:45 का अलार्म रखना है फर्स्ट डे और अलार्म बजा लेकिन क्या करोगे आप टक करके बंद करोगे और बोलोगे अभी सोने दे मुझे पहली चीज आपको अलार्म अपने पास नहीं रखना है अपने से दूर रखना है दूसरी चीज जैसे ही वो दिमाग में आया कि 5 मिनट सो नहीं आपको काउंट करना है 1, 2, 3, 4, 5 वेक अप और आप उठ जाएंगे दिस इज कॉल्ड 5-second rule सिर्फ 5 सेकंड लगेगा आपके दिमाग को समझने में कि अब मेरा उठने का टाइम हो गया है कॉन्शियसली ट्राई दिस 1, 2, 3, 4, 5 वेक अप 1, 2, 3, 4, 5 रन एक्सरसाइज के लिए काम टाइम नहीं है 1, 2, 3, 4, 5 डू एक्सरसाइज आलस आया काम नहीं करना है थकान लग रही है 1, 2, 3, 4, 5 डू दिस थिंग नेवर प्रोक्रास्टिनेट योर इम्पोर्टेंट थिंग्स इन लाइफ अगर ये करेंगे आप आज का काम कल पे डालेंगे तो आपका काम बढ़ेगा स्ट्रेस बढ़ेगा एंजाइटी बढ़ेगी और आपका लाइफ वहां पे ही स्टक हो जाएगा और ये सब चीज बहुत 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 असर करेगा इन लॉन्ग रन सो रिमेंबर ऑल 1, 2, 3, 4, 5 डू दिस 1, 2, 3, 4, 5 डू दिस यानी सवेरे से ही आपको प्रोक्रास्टिनेशन सवेरे से ही नहीं करना जैसे हम एलाराम में करते हैं स्नूज का स्नूज करते मैम आपने मेरे को एक रामबाण दे दिया आज थैंक यू वेरी मच 1, 2, 3, 4, 5 डू दिस या एंड नाउ 1, 2, 3, 4, 5 वी शुड लिव Yes, we should live now. Yeah, this is because lovely audience, lovely audience. Thank you so much, all. I'm so much grateful. आप सब ने मुझे time दिया, मुझे सुना, and I'm really, really grateful to Tushar bhai. बहुत ही अच्छी शाम बीती आज मेरी and
I just loved it. Thank you. Thank so you, much. Madam. Thank you very much, madam. Thank you. Thank you, Purvi ji. Thank you, everybody. Thank you. Thank you, madam. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you, Dr. Purvi. Thank you, Tushar, sir. Thank you. And we'll be definitely putting that link in the main group. You can join the query group and you can ask whatever the thing you want from the Purvi Patel. And once again, thank you each and everybody. Thank you so much. This is Tushar Desai, seeing you, telling you all, take care of yourself. Be safe. Thank you, sir. Take care of your health, your family's health, your kids' health. They don't need to take care of your society. Now you are there to take care of them. Okay? Yeah. Okay, thank you. Bye. Thank you very much, Dr. Purvi. It was a lovely session. Thank you so much, ma'am. Thank you. Thank you very much for giving. Lovely. Thank you. I made it at the last moment. Okay, you missed a lot. You all will get recording. Yeah, I missed a lot. If Tushar Bhai have recording center, then a group. Superb. Superb. Thank you.